الحمد لله الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز بہنو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ان شاء اللہ تعالیٰ آج ہم قرآن کریم کے 24 جز کا مطالعہ کرنے جا رہے ہیں. اللہ رب العالمین اس کام میں ہمارے آسانی فرما دے، ہمیں شرح صدر نصیب فرمائے، قرآن کریم کے معنی اور مفہوم کو سمجھنا ہمارے لیے آسان کر دے، اس کی صحیح صحیح انٹرپریٹیشن پر عمل پیرا ہونے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور اس اللہ کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانے والوں میں اللہ ہمیں شامل فرما لے. اللہ تعالیٰ ہمیں پڑھنے اور سننے سے زیادہ عمل کا جوش، جذبہ، عزم اور ارادہ عطا فرمائے. آج کے انشاء اللہ تعالیٰ ہمارے اس جز میں ہم سورۃ الزمر کی آیات جو ہے وہ مکمل کریں گے. سو آیت نمبر 32 سے لے کر آیت نمبر 75، پھر اس کے بعد سورت المومن کی پوری سورت المومن جو ہے وہ اس جز کا حصہ ہے، اور اس کے بعد سورت الفصلت یا حامیم سجدہ جس کا دوسرا نام بھی ہے، اس کی جو ہے ابتدائی 46 آیات اس جز میں شامل ہیں. ہم سورت الزمر پہ جو ہے ہم نے اینڈ کیا تھا، جہاں پر ہم نے دیکھی کہ اللہ رب العالمین نے کس کس طریقے سے ہمیں سمجھانے کی، توحید کی، آخرت کی، اور یہاں تک کہ رسالت کی بھی جو ہے دلائل دینے کی کوشش جو ہے وہ کی ہے، تاکہ انسان جو ہے اسے یاد دہانی حاصل کر لے. اب اسی مضمون کو آگے بڑھاتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، پھر اس شخص سے بڑا ظالم اور کون ہوگا جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا، اور جب سچائی اس کے سامنے آئی تو اسے جھٹلا دیا. تو یہ ڈبل گناہ سمیٹا، پہلے تو یہ کہ اس نے جھوٹ باندھا، اپنی طرف سے ایک جھوٹ بات اللہ کے تعلق سے کہی. یعنی اللہ رب العالمین ہمیں قرآن کریم میں پہلے بتا چکے ہیں کہ یا تو کوئی علم ہوتا، یا کوئی نور ہدایت اس کے پاس ہوتی، یا کوئی سند ہوتی جس کی بیسس پہ تم اللہ کے بارے میں بات کہتے، لیکن اس میں سے کچھ نہیں تھی، بلکہ تم نے ایک جھوٹ باندھا. تو ایک تو یہ گناہ، دوسرا پھر یہ کہ اگر اللہ رب العالمین نے اسے سچائی بتانی چاہیے، اس کو سچائی اس کے سامنے لے کر بھی آئی، تو اس نے کیا کیا، اس نے اسے جھٹلا دیا. کیا ایسے کافروں کے لیے جہنم میں کوئی ٹھکانہ نہیں ہے؟ تو غرض یہ کہ یہ دوہرے سزا کے مستحق ہے. اور جو شخص سچائی لے کر آیا اور جنہوں نے اس کو سچ مانا، وہی عذاب سے بچنے والے ہیں. تو غرض یہ کہ ان دونوں کیریکٹرز کے بیچ میں اللہ رب العالمین نے جو ان کی صفات کا نقشہ کھینچ کر ہمیں سوچنے پر ابھارا ہے کہ کیا یہ دونوں کیٹیگریز بھی اپنے انجام کے لحاظ سے بہتر ہو سکتی ہیں. اب دیکھیں، صدق، سچائی، یہ ایک ایسی صفت ہے جو بار بار قرآن کریم میں آئی ہے. ہم اس سے پہلے سورۃ الاحزاب میں بھی ان 10 صفاتوں میں صفت کا مطالعہ کر چکے ہیں کہ سچ بولنے والے، سچے لوگ. اب سچ بولنا جو ہے سچے لوگوں کا ایک خاصہ ہے، لیکن سچے لوگوں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہی جو صرف سچ بولتے ہیں. تو یہ تھوڑی اس طرح سے بات ہے کہ سچ جھوٹ نہ بولنا سچے ہونے کا سب سے سب سے لوویسٹ لیول ہے. یعنی دنیا میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو جو شاید قرآن پر بھی ایمان نہیں رکھتے ہوں گے، اور جو جن کی نظر میں دنیا ذہن میں لیکن کوئی ایسا ایک ہائر مورل جو ہے کمپس نہیں ہوتا ہوگا، یا جو توحید کو ماننے والے نہیں ہوں گے، پھر بھی وہ جھوٹ نہیں بولتے ہوں گے. تو یہاں پر یہ جو ہے صدق کا سب سے لوویسٹ لیول ہے کہ انسان اپنی زبان سے جھوٹ نہ بولے. صدق ہمارے ہاں تعبیر ہوتا ہے ہماری عقل، ہمارے دل اور ہمارے ارادے اور عمل کی الائنمنٹ سے، کہ انسان ان سبھی میں جو ہے کوئی تضاد نہیں ہونا چاہیے. کہ فار ایگزامپل، میں کر تو رہی ہوں، میں پڑھ تو رہی ہوں نماز نعوذ باللہ، لیکن میری جو نیت ہے، میرا جو ارادہ ہے، وہ اللہ کو خوش کرنا نہیں ہے بلکہ دوسروں کو دکھانا ہے. تو یہ صدق کے منافی عمل ہے. تو اس طرح سے زندگی کے ہر شعبے میں جو ہے
ये देखा जाएगा कि कितना ज्यादा जो है जहन, दिल और आमाल में जो है एक यकसानियत रही, और अल्लाह ताला हमें सच्चे लोगों में शामिल फरमा दे। तुम्हें अपने रब के यहाँ वो सब कुछ मिलेगा जिसकी वो ख्वाहिश करेंगे, ये है नेकी करने वालों की जजा, ताकि जो बदतरीन आमाल सॉरी ये है नेकी करने वालों की जजा। उसके बाद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं लियुकफिर अल्लाहु अन्हुम अस्वा अल्लज़ी अमिलू। अब ये कि जो कुछ भी सू जो कुछ भी गलती जो है उनसे हो गई थी, अल्लाह ताला जो है उनके हिसाब से साकत कर देगा, और जो बेहतरीन अमाल वो करते रहे हैं उनके लिहाज से उनको अज्र अता फरमाएगा। तो यहाँ पर सच्चों की जब बात की गई तो उसी के साथ तकवा का भी जिक्र किया गया कि वो सच्चे और खरे लोग जो रियल और वो सच्चाई जो है इंसान को अल्लाह ताला की फरमाबरदारी पर उभारती है, अल्लाह की नाफरमानी से जो है वो रोकती है। और देखिए सच्चाई के ताल्लुक से हम इतने जो कुरान करीम अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 23 पारों में जो है बार बार सच्चाई, खरापन, कौलन सदीद, कौल मारूफ, ये सारी बातें जो है पढ़ते आ रहे हैं। यानी हमारे बोल का भी जो है बहुत सारा असर हमारे अंदरून पे पड़ता है। तो गर्ज ये कि चूंकि उन्होंने सिद्क अख्तियार किया, अल्लाह ताला ने तकवा का रास्ता उनके लिए आसान फरमा दिया, और इस तकवे की रविश की अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें ये जज़ा अता फरमाएंगे कि दुनिया में जो गलती और जो खामियां उनसे रह गई थी उसको जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके अमाल नामे से महू कर देगा, साकत कर देगा, और हमारे जो बेस्ट डीड थे उसे ही जो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिहाज से जो है हमारे हमें जो है अजर अता करेगा इंशाल्लाह। क्या अल्लाह अपने बंदे के लिए काफी नहीं है? ये लोग उसके सिवा दूसरों से तुमको डराते हैं, हालांकि जिसे अल्लाह गुमराही में डाल दे उसे कोई रास्ता दिखाने वाला नहीं, और जिसे वो हिदायत दे उसे भटकाने वाला कोई नहीं। क्या अल्लाह जबरदस्त और इंतकाम लेने वाला नहीं है? तो गर्ज ये कि न सिर्फ रसूलों को बल्कि उन लोगों को भी जो हक की राह को इख्तियार करना चाहते हैं, सच्चाई पे चलना चाहते हैं, उसका एक शैतान का हरबा होता है खौफ, कि वो हमें डराता है कभी मुफलिसी से, कभी तंगी से, कभी दुनिया की परेशानियों से, और कभी लोगों के डर से। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं कि इस खौफ और इस डर का इलाज जो है वो यही है कि हमारी हमारे अंदरून में जो है ये खौफ जिसका सबसे ऊपर होना चाहिए, वो खौफ को अगर मैं सही प्लेसमेंट दे दूं अपने दिमाग में, अपने जहन में, अपने दिल में, तो दिस प्रॉब्लम विल बी टेकन केयर ऑफ इंशाल्लाह। क्योंकि अल्लाह जो है वो हमारी हिफाजत के लिए काफी है। इन लोगों से अगर तुम पूछो कि जमीन और आसमानों को किसने पैदा किया है, तो ये खुद कहेंगे कि अल्लाह ने। इनसे कहो जब हकीकत ये है तो तुम्हारा क्या ख्याल है कि अगर अल्लाह मुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो क्या तुम्हारी ये देवियां जिन्हें तुम अल्लाह को छोड़कर पुकारते हो मुझे उसके पहुंचाए हुए नुकसान से बचा लेंगी, या अल्लाह मुझ पर मेहरबानी करना चाहे तो क्या ये इसकी रहमत को रोक सकेंगी? बस इनसे कह दो कि मेरे लिए अल्लाह ही काफी है, भरोसा करने वाले उसी पर भरोसा करते हैं, हस्बी अल्लाहु अलैहि यतवक्कलुल मुतवक्किलून। इसमें जो है मानी का एक समंदर मौजूदन है, इस फकरे में आ, आ, कमी अगर है तो सिर्फ हमारे यकीन की, हमारे एतमाद की और हमारे भरोसे की। अल्लाह ताला हमें अल्लाह पर तवक्कुल करने वाला सिखाए, हमें इन तजादात से जो है इन कॉन्ट्रडिक्शन से अल्लाह ताला महफूज कर दे। सिद्क सिद्क जो है उसका एक ऑपोजिट है डुप्लीसिटी, और डुप्लीसिटी यही है कि हम दावा कर रहे हैं अल्लाह को अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह कहने का, लेकिन हमारी हकीकत ये है कि अपने अपने जहन में अपने अमाल से हम ये शहादत पेश करते हैं कि नहीं अल्लाह के सिवा कोई और है जिससे हम ज्यादा डरते हैं। तो अल्लाह ताला जो है हमें इस तर्ज अमल से महफूज मामून रखे। इनसे साफ कहो कि ए मेरे कौम के लोगों, तुम अपनी जगह अपने काम किए जाओ, मैं अपने काम करता रहूंगा, अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा कि किस पर रुस्वाकुन अजाब आता है और किसे वो सजा मिलती है जो कभी चलने वाली नहीं। तो गर्ज ये कि जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के पैगाम को नहीं एक्सेप्ट करें
उनसे ऐलान बरात जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबानी करवा दिया गया। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने सब इंसानों के लिए ये किताब बरहक तुम पर नाजिल कर दी है। अब जो सीधा रास्ता अख्तियार करेगा अपने लिए करेगा, और जो भटकेगा उसके भटकने का वबाल उसी पर होगा, तुम उनके जिम्मेदार नहीं हो। तो रसूलों पर जो जिम्मेदारी है वो इत्माम हुज्जत की है कि हमें बला का तमीज का काम करना है, हमें हमें सारे एविडेंसेस के साथ, सारी हुज्जतों और दलाइल के साथ जो है बात सामने वाले तक पहुंचा देनी है, उसके बाद उसे इख्तियार करना और उसका इनकार करने का इख्तियार अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे दिया हुआ है, और उसका मामला अल्लाह के साथ है। वो अल्लाह ही है जो मौत के वक्त रूहें कब्ज करता है, और जो अभी नहीं मरा है उसकी रूह नींद में कब्ज कर लेता है, फिर जिस पर वो मौत का फैसला नाफिज करता है उसे रोक लेता है, और दूसरों की रूहें एक वक्त मुकर्रर के लिए वापस भेज देता है। इसमें बड़ी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करने वाले हैं। तो देखिए, नींद को बेशतर मकामात पे कुरान करीम में एक निशानी के तौर पर पेश किया गया। अब यहाँ पे सोने और सोने के बाद जागने को भी जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दलील के तौर पर जो है इस्तेमाल फरमाया है, ये बताने के लिए कि अल्लाह के लिए इतना ही आसान है तुम्हारी मौत के बाद तुम्हें उठा खड़ा करना, जिस तरह से वो हर सुबह जो है तुम्हारी मौत के बाद तुम्हें उठा खड़ा करता है। फिर इसमें एक और अटल हकीकत अल्लाह ने बयान फरमाई, अल्लाह ताला इसका मुसम्मम यकीन, इसका पक्का यकीन हमारे दिलों में जो है बिठा दे, वो ये कि जिंदगी और मौत अल्लाह ही के इख्तियार में है। दुनिया में किसी की ताकत नहीं है, दुनिया में किसी का जोर नहीं है, दुनिया में अल्लाह ताला ने किसी को इख्तियार नहीं दिया है कि वो वक्त जो अल्लाह ने मेरे लिए मुकर्रर किया है उससे जो है मेरी मौत को कोई आगे ले आए या कोई पीछे कर दे। तो मेरी जिंदगी और मेरी मौत जो है पूरी की पूरी अल्लाह रब्बुल आलमीन के इख्तियार में है। और ये कि हमारे अतराफ ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेशुमार निशानियां इस तरह से रखी हैं हमारी खलकत में, हमारी हमारी जो चीजों को बरतना और जो चीजों को हम दुनिया में गुजारने के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं उसमें भी जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे लिए पूरी एक स्कूल जो है वो रख छोड़ी है। स्कूल जो हमें सिखाती है, जो हमें बताती है, जो हमारी तरबियत करती है कि अल्लाह है, और अल्लाह ने नहायत एहतमाम के साथ अपनी रुबूबियत के मजाहिर जो है तुम्हें दिखाए हैं। अब देखिए, नींद के ताल्लुक से कहा जाता है कि ये मौत की एक छोटी बहन है। मौत जो है मौत जब होती है तो ये सोल हमारी निकल जाती है हमारी बॉडी से, और फिर दोबारा नहीं आती इन द सेंस दुनिया में, लेकिन नींद के बाद जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन दोबारा जब हमारे जिस्म में रूह डाल देते हैं तो हम जाग जाते हैं। इसीलिए इसे मौत की बहन भी कहा गया है। अब इन देखिए ना, हम लोग कितना एक बेखबरी वाली जिंदगी गुजार रहे होते हैं कि ये सारी निशानियां जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जा बजा हमारी जिंदगी में जो है वो रखी हुई हैं, उन्हें उनके ऊपर ना कभी हमारा ध्यान जाता है, ना ही जो है हम कभी उनसे वो सबक जो है अखज करते हैं। क्या उस खुदा को छोड़कर इन लोगों ने दूसरों को शफी बना रखा है? इनसे कहो क्या वो शफात करेंगे खाइन के अख्तियार में कुछ ना हो और वो समझते भी ना हो? तो गर्ज ये कि जिस तरह से लोगों का खौफ, चीजों का खौफ, किसी का लालच जो है वो मुझे तौहीद से मुनहरिफ कर देता है, इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शफात का अकीदा, कि हम अल्लाह को तो माने, हम आखिरत को भी माने, लेकिन फिर हम ये कहने लगे कि नहीं, अल्लाह के कोई बहुत बहुत ही पसंदीदा हस्तियां हैं, उसकी मुकर्रब हस्तियां हैं, तो अगर मैं इन्हें राजी कर लूं तो ये मेरी जो है तकाजा अल्लाह के वहां पेश करेंगी और मुझे जो है छुड़ा लेंगी। तो अगर इस किस्म की शफात का अकीदा रखा जाए तो वो अल्लाह ताला की तौहीद के अकीदे को भी जो है पूरी तरह से मिसमार कर देता है। कहो शफात सारी की सारी अल्लाह के अख्तियार में है, आसमानों और जमीन की बादशाही का वही मालिक है, फिर उसी की तरफ तुम पलटाए जाने वाले हो। अब देखिए, शफात का जब जिक्र आया तो वो लोग जो अल्लाह के साथ दूसरों को जो है शफी मानते हैं, देखिए अक्सर जो मुशरिकीन है वो अल्लाह का इनकार नहीं करते, वो कहते हैं हाँ अल्लाह ताला है और सबसे बड़ा तो एक ही गॉड है, लेकिन फिर जो है वो उसकी अलग अलग तौजीहात करते हैं अल्लाह के साथ, उस अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ
दूसरों को शरीक ठहराने में। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन इनके एक सिफत का जिक्र फरमा रहा है कि जब अकेले अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो आखिरत पर ईमान ना रखने वालों के दिल कुढ़ने लगते हैं। कि ये क्या आप सिर्फ तौहीद की बात करते हैं, हमारे हमारे वो जो मजमूआ देवी देवता है या मुकर्रबीन है उनके बारे में तो आप कुछ बात ही नहीं करते, और जब उसके सिवा दूसरों का जिक्र होता है तो यकायक वो खुशी से खिल उठते हैं। अब देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारी खिलकत ही कुछ ऐसी की है, हमारी अक्ल जो है वो इस तरह से रखी है कि हमारी अक्ल हर उस चीज की जानिब लपकती है जिसमें उसे लगता है कि उसका कोई फायदा है, वो हमेशा जो है फायदे की तरफ दौड़ लगाती है। अब ये अलग बात है कि वो चीज वाकई फायदेमंद है या नहीं, ये इसकी एक अलग बहस है। तो अक्ल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हमारी बनाई है वो हमेशा फायदे की तरफ दौड़ती है। अब देखिए चूंकि इन्होंने अपना सारा अपनी सारी अकीदत जो है उन मजमूआ शफात करने वालों के साथ जो है वो जोड़ी हुई है, तो उन्हें लगता है कि भाई इनका जिक्र आए तो फिर उन्हें खुशी भी होती है। ये क्या बस अल्लाह ताला की बातें होती हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा होता है कि यही हमारे जो जिनको हमने अपना शफी बना लिया है और जिनको हम शफी समझ रहे हैं ये आखिरत के दिन जो अल्लाह ताला से हमें उसकी पेशी से बचा लेंगे। तो देखिए फिर उनकी उनकी जो तमा है, और दिस इज अ वेरी नेचुरल ह्यूमन टेंडेंसी के हम जिस चीज में अपना फायदा देखते हैं उसी की जानिब जो है हम लपकते हैं। तो जब दूसरों का जिक्र होता है तो यकायक वो खुशी से खिल उठते हैं। खुदाया आसमानों और जमीन के पैदा करने वाले, हाजिर और गायब के जानने वाले, तू ही अपने बंदों के दरमियान उस चीज का फैसला करेगा जिसमें वो इख्तलाफ करते रहे हैं। तो गर्ज ये कि हर फैसले का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाथ में है। अगर इन जालिमों के पास जमीन की सारी दौलत भी हो और इतनी और भी, तो ये रोज़े कयामत के बुरे अज़ाब से बचने के लिए सब कुछ फिदिये में देने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो गर्ज ये कि वो उस दिन की हौलनाकी को बयान करते हुए फरमाया जा रहा है, वहां अल्लाह की तरफ से उनके सामने वो कुछ आएगा जिसका उन्होंने कभी अंदाजा ही ना किया था। मालम यकून या तसीबून, यानी हमने कभी अंदाजा भी नहीं लगाया था कि हमें ऐसे हालात जो है उनका जो है वो सामना करना पड़ेगा। वहां अपनी कमाई के सारे बुरे नतायज उन पर खुल जाएंगे और वही चीज उन पर मुसल्लत हो जाएगी जिसका ये मजाक उड़ाते रहे हैं। ये इंसान जब जरा सी मुसीबत उसे छू जाती है तो हमें पुकारता है, और जब हम उसे अपनी तरफ से नेमत देकर उभार देते हैं तो कहता ये है कि ये तो मुझे इल्म के बिना पर दिया गया है। अब ये एक दूसरी ह्यूमन टेंडेंसी बताई गई है कि वो लोग वो कौन से लोग हैं कि जिनके लिए हक को कबूल करना जो है वो मुश्किल हो जाता है। तो उसमें एक ये कैटेगरी है कि उन्हें लगता है कि जब प्रॉब्लम्स में रहते हैं तब तो अल्लाह ताला याद आते हैं, लेकिन जैसे ही फरावानी होती है, खुशहाली होती है, सक्सेस होती है, अचीवमेंट्स होती हैं, तो अल्लाह ताला को भूल जाते हैं। अल्लाह ताला को भूल जाते हैं एक पार्ट। दूसरा पार्ट ये कि उन सारी अचीवमेंट्स का सहरा जो है वो अपने आप को देते हैं, यहाँ पर वो उसे अपने इल्म की जानब जो है मंसूब करते हैं। नहीं बल्कि ये आजमाइश है, मगर इनमें से अक्सर लोग जानते ही नहीं है। तो इससे हमें ये बात पता चली कि जिंदगी में वो बहुत सारी नेमतें, वो बहुत सारी चीजें जिन्हें हम नेमत समझ रहे हैं, जो हमें लगता है कि हमारी अचीवमेंट्स का रिजल्ट है ना, या जो जो है हमें किसी इनाम लगती हैं, वो दरअसल हमारे लिए अपने अंदर एक आजमाइश का पहलू रखती हैं। अल्लाह ताला ये देखना चाहता है हमें देकर कि इसको हम किस तरह से इसके साथ डील करते हैं। सबसे पहले तो हम जो है इसको किसके साथ मंसूब करते हैं कि ये मुझे क्यों मिली है, ये इसकी इसकी इसका इस्तेहकाक जो है मेरे अंदर है क्योंकि मैं इतनी टैलेंटेड हूँ इसलिए मुझे मिला है, या हम ये समझते हैं कि हर चीज जो हर नेमत मुझे मिली है वो अल्लाह ही का जो है अता किया हुआ है। आई थिंक ये चीज जो है इन पहलुओं पर हम इससे पहले बात कर चुके हैं। ये बात इनसे पहले गुजरे हुए लोग भी कह चुके हैं, मगर जो कुछ वो कमाते थे वो उनके किसी काम ना आया। फिर अपनी कमाई के बुरे नतायज उन्होंने भुगते, और इन लोगों में से भी जो जालिम है वो अनकरीब अपनी कमाई के बुरे नतायज भुगतेंगे। ये हमें आजिज कर देने वाले नहीं है, और क्या इन्हें मालूम नहीं है कि
कि अल्लाह जिसका चाहता है रिस्क कुशादा कर देता है और जिसका चाहता है तंग कर देता है। तो अगर उनकी अचीवमेंट्स और उनकी फरावानियां जो है उन्हें ये लग रही हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे जो है अता किया है, तो इसका मतलब है कि मैं करेक्ट हूँ, मैं सही हूँ, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि नहीं, दुनिया मिल जाना, दुनिया की नेमतें जो है वो इंडिकेटर नहीं है कि मैं सही या हूँ या गलत। और जिसका चाहता है तंग कर देता है, और इसमें निशानियां उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। कह दो कि ऐ मेरे बंदों, जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की है, असरफु अला अनफुसिहिम, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो जाओ, अल्लाह यकीनन अल्लाह सारे गुनाह माफ कर देता है, वो तो गफूर रहीम है। अब देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है हमारी सारी कोताहियों और लग्जिशों के बावजूद जो है विथ ओपन आर्म्स जो है हमें वेलकम कर रहे हैं, हमें जो है पुकार रहे हैं, दावत दे रहे हैं कि हम दोबारा से अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब पलटें और लब्बैक कहें, यू नो। और अल्लाह ताला बार बार जो है हमें इस दुनिया में ये मोहलत दे रहा है कि हम अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, बिकॉज हमने देखा है कि मायूसी जो है वो शैतान का एक हरबा है। एक तो वो हमें नाखुश देखना चाहता है और दूसरा वो हमें मायूस देखना चाहता है। तो मायूसी जो है वो अलग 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 पैरहन में आती है, वो अलग अलग लिबासों में आती है। जरूरी नहीं है कि हर एक के लिए मायूसी जो है वो सिर्फ इस तरह से आए कह रहे मेरे पास ये नहीं है मुझे ये मिल जाता। बाज़ औक़ात मायूसी जो है वो अलग पैराए में भी आ सकती है। सो द एट द एंड ऑफ इट मुझे ये देखना है कि मुझे अपनी जिंदगी में मायूसियों के लिए जो है कोई जगह नहीं रखनी है। बिकॉज मायूसी इसलिए नहीं, हम मायूस इसलिए नहीं होते क्योंकि हम बड़े जो है सूरमा है। हम मायूस इसलिए नहीं होंगे क्योंकि हम जिससे मांग रहे हैं वो कोई और नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन है। पलट आओ अपने रब की तरफ, अनीबू रब्बिकुम व अस्लिमू, और उसके आगे जो है झुक जाओ, सर तस्लीम खम कर दो, इस्लाम ले आओ, मिन कबल, इसके कबल कि तुम पर अजाब आ जाए और फिर कहीं से तुम्हें मदद ना मिल सके। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है अपनी तरफ इनाबत, अपनी तरफ पलटने की हमें बार बार दावत दे रहा है ताकि जो है हम अपने रवैये को दुरुस्त करें और वो जो है हमें इनामात से नवाजे। और पैरवी अख्तियार कर लो अपने रब की भेजी हुई किताब के बेहतरीन पहलू के, वत्तबीउ अहसना मा उन्ज़िला इलैकुम, तो उसकी जो सबसे बेस्ट तावील है, यू नो, उस तरह से उसकी इत्तबा करो। तो इत्तबा में भी जो है सबसे बेस्ट रहो। और उसकी एक तारीफ हम सूरतुल आले इमरान में पढ़ते हुए आ रहे हैं कि वो क्या है कि वो लोग मोहकमात के लिए जो है, जो अल्लाह ताला ने दो किस्म, दो ब्रॉड कैटेगरीज का जिक्र किया कि इसमें कुछ आयतें जो है मोहकमात हैं, कुछ मुतशाबिहात हैं। तो वो लोग, यू नो, जो अल्लाह से डरने वाले हैं उनका सारा फोकस, सारा अटेंशन इस बात पे रहता है कि मोहकमात यानी अल्लाह ताला ने अगर मुझे एक हुक्म दिया है तो मैं कैसे जो है इसको बजा लाऊं, ना कि मुतशाबिहात कि अच्छा अल्लाह ताला ने ये फरमाया तो इसका इसका जो है ये भी मैंने इसके क्या मानी है, और फिर जो है उसी बहस में जो है इंसान गुम होता रहे। जैसा कि हमने सूरतुल कहफ में पढ़ा कि बाज़ औकात अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है किताब के जरिए से भी लोगों को गुमराह कर देता है। वो किताब तो पढ़ते हैं लेकिन उसमें से वो सही सबक नहीं लेते। फिर जो है उस असाबे कहफ के एग्जाम्पल के जरिए से अल्लाह ताला ने हमें बताया कि उनकी सारी तवज्जो इस जानिब रहती है कि कितने लोग थे और कितने कुत्ते और कितना, यू नो, उनका एक कुत्ता था, दो कुत्ता था, चार लोग थे, पांच लोग थे, व्हाटएवर। तो जो मेन मुद्दे की बात है उससे वो हट जाते हैं। तो अल्लाह ताला हमें ऐसी गफलत से बचाए कि हम कुरान पढ़ रहे हो और फिर भी जो है इसकी अहसनी मा उन्ज़िला की इत्तबा करने वाले ना हो। अल्लाह ताला हमें उन लोगों में शामिल करे जो वत्तबीउ अहसना मा उन्ज़िला की ताबीर जो है फुलफिल करते हो, कबल इसके कि तुम पर अचानक अजाब आए और तुमको खबर भी ना हो, कहीं ऐसा ना हो कि बाद में कोई शख्स कहे अफसोस मेरी उस तकसीर पर जो मैं अल्लाह की जनाब में करता रहा, बल्कि मैं तो उल्टा मजाक उड़ाने वालों में शामिल था, या कहे काश अल्लाह ने मुझे हिदायत बख्शी होती तो मैं भी मुत्तकियों में से होता, या अजाब देखकर कहे काश मुझे एक और मौका मिल जाए और मैं भी नेक अमल करने वालों में शामिल हो जाऊं। तो देखिए ये हसरतें हैं, यू नो,
हम दुनिया ही की हसरतों पर जो है हमारी पूरी जिंदगी खत्म हो जाती है। काश ये काश वो, अल्लाह ताला हमें बता रहा है बार बार कि सबसे बुरी हसरत जिसमें कोई मुब्तला हो सकता है वो ये हसरतें हैं। तो अल्लाह ताला जो है हमें इन काशों से और इन हसरतों से जो है महफूज और मामून रखे। क्यों नहीं, मेरी आयात तेरे पास आ चुकी थी, फिर तूने उन्हें झुटलाया और तकब्बुर किया, और तू काफिरों में से था। आज जिन लोगों ने खुदा पर झूठ बांधे हैं, कयामत के रोज तुम देखोगे कि उनके मुंह काले होंगे। क्या जहन्नुम में मुतकब्बिरों के लिए काफी जगह नहीं है? इसके बरक्स जिन लोगों ने यहाँ तकवा किया है, इनके असबाब कामयाबी की वजह से अल्लाह उनको निजात देगा और उनको ना कोई गजंद पहुंचेगा और ना वो गमगीन होंगे। तो देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है हमसे बार बार ये इस बात को दोहरा रहे हैं कि ये तुम्हारा ईमान जो है तुमसे अमल का तकाजा करता है, कि तुम्हारा ईमान जो है तुमसे अमली शहादत चाहता है। अगर सिर्फ कह देने पर तुम्हें जन्नत में दाखला जो है वो नहीं मिलने वाला, यहाँ पे भी युनज्जी अल्लाहुल्लज़ीन तक़ू बिमफाज़ती है, तो उनके एक्शंस जो है उनकी हक्कानियत की गवाही पेश करेंगे और तब कहीं जाकर जो है उन्हें आखिरत में भी जो है निजात मिलेगी। अल्लाह हर चीज का खालिक है और वही हर चीज पर निगहबान है। जमीन और आसमानों की खजानों की कुंजियां उसी के पास हैं, और जो लोग अल्लाह की आयात से कुफ्र करते हैं वही घाटे में रहने वाले हैं। ए नबी, इनसे कहो फिर क्या ए जाहिलों, अब अल्लाह ताला जो है ए जाहिलों कहकर जो है लोगों को एड्रेस कर रहा है। तो कौन है वो जाहिल लोग? वो लोग जो कभी स्कूल नहीं गए, वो लोग जो कभी यूनिवर्सिटीज नहीं गए? नहीं, जाहिल अल्लाह के नजदीक वो है कि जो अक्ल के बजाय जो अल्लाह ताला ने उसे सुनने समझने और सोचने गौर व फिक्र की और अक्ल की सलाहियतें दी हैं उस पे जो है वो कदकर लगा देता है, उसको जो है वो बंद कर देता है। तो ऐसे लोगों को जाहिल कहा गया है। तुम अल्लाह के सिवा किसी और की बंदगी करने के लिए मुझसे कहते हो? ये बात तुम्हें उनसे साफ कह देनी चाहिए, क्योंकि तुम्हारी तरफ और तुमसे पहले गुजरे हुए तमाम अंबिया की तरफ ये वही भेजी जा चुकी है। और अगर तुमने शिर्क किया तो तुम्हारा अमल जाय हो जाएगा और तुम खसारे में रहोगे। लिहाजा तुम बस अल्लाह ही की बंदगी करो और शुक्रगुजार बंदों में से बन जाओ। तो गर्ज ये कि अल्लाह की इबादत उसको खालिस करके, यानी अल्लाह की और खुदा की और भगवान की और गॉड को पूजने वाले तो दुनिया में बहुत हैं, लेकिन वो सब जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी और को भी जो है शरीक ठहरा देते हैं। तो वो जो है अल्लाह के साथ जब मैंने किसी को शरीक ठहरा दिया तो फिर जो है वो गदला हो गया, मैंने वो फिर वो इबादत रही ही नहीं है ना। अल्लाह को जो इबादत मतलूब है वो खालिस तौहीद वाली इबादत, और ये कि वकुम मिना शाकिरीन, और जो है अल्लाह के शाकिर बंदों में जो है शामिल हो जाओ। तो गर्ज ये कि अल्लाह ताला की इबादत जो है वो मेरे अंदर शुक्र का जो है वो जज्बा पैदा करने वाली बने और मुझे अल्लाह ताला की नमक हलाली पर जो है वो उकसाए। इन लोगों ने अल्लाह की कदर ही ना की जैसा कि इसकी कदर करने का हक है। और अल्लाह अकबर, यू नो कि अल्लाह ताला जो है हमसे मुआखजा ना फरमाए, क्योंकि अल्लाह ताला की कदर जो है वो तो बहुत बड़ी चीज है ना। अल्लाह ताला की कदर ही ना की जैसा कि उसकी कदर करने का हक है। उसकी कुदरत कामला का तो हाल ये है कि कयामत के रोज पूरी जमीन उसकी मुट्ठी में होगी और आसमान उसके दस्ते रास्त में लिपटे हुए होंगे। पाप और बालातर है ये उस शिर्क से जो ये लोग करते हैं, और उस रोज सूर फूका जाएगा और वो सब मर कर गिर जाएंगे जो आसमानों और जमीन में है, सिवाय उनके जिन्हें अल्लाह जिंदा रखना चाहे। फिर एक दूसरा सूर फूका जाएगा। तो हमें कुरान करीम इस बात की भी याद दहानी करवाता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन सिर्फ जो है इस आलम का रब नहीं है जिसमें तुम जी रहे हो और यहीं का सम्मान नहीं किया, बल्कि यहाँ से जब हम दूसरी दुनिया में जाएंगे और उसकी जो जो मुख्तलिफ स्टेजेस हैं उनकी भी अल्लाह ताला हमें याद दहानी करवाते हैं, और ये भी बताते हैं कि उस दिन भी सारी के सारी फरमारवाई, इख्तियार और जलाल जो है वो अल्लाह ही को हासिल होगा।
फिर कोई दूसरा सुर फूंका, और फिर एक दूसरा सुर फूंका जाएगा, और यकायक सब के सब उठकर देखने लगेंगे। जमीन अपने रब के नूर से चमक उठेगी, किताबे आमाल ला कर रख दी जाएगी, अंबिया और तमाम गवाह हाजिर कर दिए जाएंगे, लोगों के दरमियान ठीक ठीक हक के साथ फैसला कर दिया जाएगा, और उन पर कोई जुल्म ना होगा, और हर मुतनफ्फिस को जो कुछ भी उसने अमल किया था उसका पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा। लोग जो कुछ भी करते रहे हैं अल्लाह उसको खूब जानता है। तो गर्ज ये कि आखरत के जो मुख्तलिफ स्टेजेस हैं अल्लाह ताला जो है उनका जिक्र फरमा रहा है। एक्चुअली ये सूरत जो है ना, ये बहुत ज्यादा दिलों को टच करने वाली है, सूरतुल जुमर। इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे हकायक और जिस अंदाज में अल्लाह ताला ने हमारे सामने पेश किए हैं, कैसे लगता है जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन बस चाह रहे हैं कि आओ और लिपट जाओ, अपनी पलट आओ मेरी जानिब, मैं देखो तुम्हें दोनों हाथों से जो है थामने के लिए तैयार हूँ। इस फैसले के बाद वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया था जहन्नम की तरफ गिरोह दर गिरोह हाँके जाएंगे, यहाँ तक कि जब वो पहुंचेंगे तो उसके दरवाजे खोले जाएंगे और उसके कारिंदे उनसे कहेंगे, अब जहन्नुम पे जो जो लोग जो दारोगा मुकर्रर हैं, जो गेट कीपर्स हैं, वो जब इन्हें देखेंगे तो वो सवाल करेंगे, क्या तुम्हारे पास अपने लोगों में से ऐसे रसूल नहीं आए थे जिन्होंने तुमको तुम्हारे रब की आयात सुनाई हो और तुम्हें इस बात से डराया हो कि एक वक्त तुम्हें ये दिन भी देखना होगा? क्या तुमको मालूम नहीं था कि इसका ये अंजाम होने वाला? मेरे लोगों को हैरत होगी कि जब ये सब कुछ बता दिया गया तो फिर आप इस अंजाम को कैसे पहुंचे? अब वो जवाब देंगे, हाँ आए थे मगर अजाब का फैसला काफिरों पर चिपक गया, कहा जाएगा दाखिल हो जाओ, यानी वो कहेंगे कि हाँ पर हमने कुफ्र किया, तो अब जो है वो गेट कीपर्स कहेंगे दाखिल हो जाओ जहन्नुम के दरवाजों में, यहाँ अब तुम्हें हमेशा रहना है, बड़ा ही बुरा ठिकाना है ये मुतकब्बिरीन के लिए। और जो लोग अपने रब की नाफरमानी से परहेज करते थे, तो देखिए हम जब भी जहन्नुम का तस्करा और जिक्र पढ़ते हैं हमारी पहली ख्वाहिश ये होती है कि नाऊज़ु बिल्ला मिन ज़ालिक, अल्लाह ताला हमें इससे महफूज व मामून रखे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन भी हमें बताते हैं, जब हमारे दिल से ये आवाज निकलती है कि अल्लाह ताला हम इससे बचे रहना चाहते हैं, तो अल्लाह ताला सिफात बता रहे हैं कि उन लोगों की सिफात क्या है जो इस फेट से बच जाएंगे। वो लोग जो अपने रब की नाफरमानी से परहेज करते थे, यानी जो तकवे वाले थे, यानी उनके पास अल्लाह का ऐसा डर, अल्लाह की जवाबदेही का ऐसा खौफ था जो उन्हें अल्लाह ताला की नाफरमानी से दूर रखता था, उन्हें गिरोह दर गिरोह जन्नत की तरफ लिया ले जाया जाएगा। तो वहां पर भी जो है लेवल्स हैं, मराते हैं, यहाँ तक कि जब वो वहां पहुंचेंगे और उसके दरवाजे पहले ही खोले जा चुके होंगे तो उसके मुंतजमीन उनसे कहेंगे, यानी देखिए जहाँ आप बिन बुलाए मेहमान नहीं होते हैं बल्कि आपका इंतजार किया जा रहा होता है शिद्दत के साथ के आपकी जो है मेहमानदारी जो है वो की जाए, सलाम हो तुम पर, बहुत अच्छे रहे, यानी वो भी उन्हें शाबाशी देंगे ना उनको, उसी वक्त दाखिल हो जाओ इसमें हमेशा के लिए। तो सबसे पहला मसरदा जो उन्हें सुनाया जाएगा, जब उनकी उनको वेलकम करते हुए कि डोंट वरी अब यहाँ से कहीं और नहीं जाना, बहुत सारे स्टेजेस से गुजर गुजर के आए हो, अब ये तुम्हारा फाइनल अवार्ड है, और वो कहेंगे शुक्र है उस खुदा का जिसने हमारे साथ अपना वादा सच कर दिखाया। वो वादा क्या था? वो वादा ये था कि जो जो तौहीद को अपनाएगा, जो रसूलों की तालीम को अपनाएगा उसके लिए जन्नत और कामरानियां हैं, और वारिस बना दिया वह अवरसनल अर्दा, और अब हम जन्नत में जहां चाहे अपनी जगह बना सकते हैं, बस बेहतरीन है, बेहतरीन अजर है अमल करने वालों के लिए, अमल करने वालों के लिए। तो अल्लाह ताला ये कुंत ये हमारे दिमाग और दिल पे जो है लिख दे कि ये सारी नेमतें तूने अमल करने वालों के लिए रखी हैं, सिर्फ जबानी दिमाग खर्च करने वालों के लिए नहीं रखी हैं। और तुम देखोगे कि फरिश्ते अर्श के कर हल्के बनाए हुए अपने रब की हमद और तस्बीह कर रहे होंगे, और लोगों के दरमियान ठीक ठीक हक के साथ फैसला चुका दिया जाएगा और पुकार दिया जाएगा कि हम है अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। तो उस दिन जिसको जो नेमत मिलेगी वो अल्लाह ही की रहमत के सबब से मिलेगी, और इंसान जो है अपने रब की शुक्रगुजारी करेगा। अब हम आते हैं सूरतुल मोमिन, कुरान करीम की 40वीं नंबर की सूरा है।
इसका नाम जो है हामीम है, और इसके बाद 6 सूरतें ऐसी आएंगी जिनका नाम भी हामीम है। तो इस तरह से ये 7 हवामीम के नाम से जो है मशहूर हैं। अब इन इन ये जो सूरत है इसको ये उस वक्त नाजिल हो रही है जब हिजरत का वक्त बहुत ही करीब आ चुका है। तो अगर इसका जो कंटेंट है वो भी कुछ उसी मौका और मुनासिबत से जो है वो मिलता जुलता है। यहाँ पर अल्लाह ताला ने अपने नबी को और मुसलमानों को जो है ये तसल्ली दी गई है कि अल्लाह का वादा और नुसरत भी जो है वो बहुत जल्द तुम्हारे सामने नुमाया हो जाएगा। इसी तरह से उन्हें खतरात जो थे उसके मुकाबले में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें तसल्ली अता की। और ये कि वो लोग जो किसी मसलहत की वजह से अपने ईमान को नहीं जाहिर कर रहे थे, हालांकि उनकी सारी हमदर्दियां इस्लाम और मुसलमानों के साथ थी, लेकिन उन्हें लगता था कि नहीं, दिस इज नॉट अ वेरी राइट टाइम। तो अल्लाह ताला ने जो है उन्हें ये बताया कि अब जो है मसलहत को छोड़कर उन्हें खुले मैदान में आ जाना चाहिए रसूल की हिमायत करने के लिए, और इस कलिमा हक की सरबुलंदी के लिए इन्हें खड़ा हो जाना चाहिए। तो इस सूरत में हम दरअसल एक मर्द मोमिन का जिक्र जो है वो पढ़ने वाले हैं, जिसने एक बहुत ही जिसने किसी तरह जो है अपने वक्त के तमाम जो खतरात थे और जो दुश्मनान थे हक के, उन सब के आगे जो है अलम बुलंद किया अल्लाह रब्बुल आलमीन का, और जो है अपने महाज पर डटा रहा। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, हामीम। इस किताब का नुजूल अल्लाह की तरफ से है, अल अजीज अल अलीम। अब यहाँ पर अल्लाह ताला की इन दो सिफात का जो है को जो है गिनवाया गया है। अल अजीज, अल अजीज यानी ये कैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन की दो सिफात, आई मीन देखिए ये जो सिफात आती हैं अल्लाह ताला की, इसका बहुत रिलेशन होता है आगे आने वाली आयतों के साथ। तो अगर इस सूरत का आगाज जो है तंजीलुल किताबी मिन अल्लाह अल अजीज अल अलीम हुआ है, तो ये दो सिफात ऐसी हैं जिसका बहुत सिग्निफिकेंस होगा आगे आने वाली आयात में। अजीज का मतलब ये है कि अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। तो अगर अल्लाह ने इस एहतमाम के साथ इस कुरान को उतारा है, तो ये ना समझो कि किसी साइल की दरखास्त है, किसी मांगने वाला कोई कोई भीख मांगने वाला आ गया तुमसे और भीख मांग रहा है कि चलो इसे कबूल कर लो। नहीं, ये अल्लाह अल अजीज की जानिब से है जो हर चीज का इल्म रखता है, सब कुछ जानने वाला है, गुनाह माफ करने वाला और तौबा कबूल करने वाला है, सख्त सजा देने वाला और बड़ा साहिब फज़ल है। कोई माबूद उसके सिवा नहीं, उसी की तरफ तुम सबको पलटना है। अल्लाह की आयात में झगड़ते नहीं मगर सिर्फ वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया। तो गर्ज ये कि अब इस रिसालत की, इस कुरान के इनकार की जो है कुछ वजूहात अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं। तो दुनिया में एक सबसे बड़ी वजह जो बनी वो थी नेमत, वो थी ताकत, वो अल्लाह ही की दी हुई थी, लेकिन उसी को हासिल करके हम अल्लाह ही की नाशुकरी करने के लिए उठ खड़े हुए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ना सिर्फ ये कि वो उस पर ईमान नहीं लाते, बल्कि उसके उसको जो है बेसिस बना के वो झगड़ते हैं। युजादिलू फी आयातिल्लाही, वो कौन है? इसके बाद दुनिया के मुल्कों में इनकी चलत फिरत तुम्हें किसी धोखे में ना डाले। आई मीन आएगी वो सिफात के वो आ, आ, के वो जो ये जो कुफ्र का रवैया है इन्होंने अपनाया है, और उससे आगे बढ़कर ये अल्लाह की आयात के बारे में मुजादिला और झगड़ा करते हैं। तो वो क्या चीज है ना जो उन्हें इस पे उभारती है? तो सबसे पहले तो अल्लाह रब्बुल आलमीन पहले ईमान को ये खुशखबरी दे रहे हैं कि दुनिया के मुल्कों में उनकी चलत फिरत तुम्हें किसी धोखे में ना डाले। इनसे पहले नूह की कौम भी झुटला चुकी है, और उसके बाद बहुत से दूसरे जत्थों ने भी ये काम किया है। हर कौम अपने रसूल पर झपटी ताकि उसे गिरफ्तार करे। तो उनके दूसरे जत्थे थे वो लोग, यानी कि राइट फ्रॉम द बिगिनिंग ये होता आया है कि अहले बातिल भी जो अपना एक जत्था बनाते हैं और एक दूसरे को जो है कंपनी देते हैं। दूसरा ये कि वो जो है फौरन रसूलों पर झपटते हैं, ऐसा नहीं कि हार पहनाते हैं उन्हें फूलों का, बल्कि उन्हें नोच खाने के लिए जो है दौड़ते हैं। उन सब ने बातिल के हथियारों से हक को नीचा दिखाने की कोशिश की,
मगर आखिरकार मैंने उनको पकड़ लिया। फिर देख लो कि मेरी सजा कैसी सख्त थी। इसी तरह तेरे रब का ये फैसला भी उन सब लोगों पर चस्पा हो चुका है जो कुफ्र के मुर्तकिब हुए हैं कि वो वासिल बजहन्नुम होने वाले हैं। तो वर्जिए के चाहे लोगों ने कैसा ही तरीका अपनाया हो, अल्लाह की ये सुन्नत जो है वो कभी नहीं बदली। अर्श इलाही के हामिल फरिश्ते। अब देखिए यहाँ पर फरिश्तों की जो हैसियत है ये हम पिछली सूरतों में भी पढ़कर आए हैं, दोबारा से जो इसका यादा किया जा रहा है, इसलिए कि बहुत सारे बातिल अकायद हैं जिसकी वजह से इंसान जो है फिर अल्लाह ताला की नाफरमानी करता है। तो अरबों का एक बहुत मुश्तरक अकीदा था कि वो फरिश्तों को और बाज़ औक़ात जिनों को भी जो है खुदाई अख्तियार का हामिल और मालिक मानते थे। तो अल्लाह ताला अब फरिश्तों की हैसियत बयान कर रहे हैं कि अर्श इलाही के हामिल फरिश्ते, वो जो अर्श के गिर्दो पेश हाजिर रहते हैं, सब अपने रब की हम्द के साथ उसकी तस्बीह कर रहे हैं। उनका तो हाल ये है कि वो हमेशा अपने रब के आगे झुके होते हैं। उनकी क्या मजाल कि वो अल्लाह के आगे कुछ बोल भी सके। वो उस पर ईमान रखते हैं और ईमान लाने वालों के हक में दुआए मगफिरत करते हैं। हम देखिए कितनी खूबसूरत बात अल्लाह ताला ने बताई है, कितनी खूबसूरत खुशखबरी हमें दी है कि अल्लाह के फरिश्ते जो हैं अल्लाह की भी तस्बीह कर रहे होते हैं, उसकी पाकी बयान कर रहे होते हैं, और अल्लाह के ये पाक फरिश्ते जो हैं अहले ईमान की मगफरत की भी जो है वो दुआ किया करते हैं। वो दुआ मांगते हैं कि ऐ हमारे रब, तू अपनी रहमत और अपने इल्म के साथ हर चीज पर छाया हुआ है। यानी वो भी अपने अपने आप को अल्लाह के आगे ऐसे झुकाते हैं कि वो ये नहीं कहते यू नो कि ये हमारी कोई अचीवमेंट है, हमारा कोई अख्तियार है। वो हर चीज को जो अल्लाह की जाने भी जो है पलटाते हैं। बस माफ कर दे और अजाब दोजख से बचा ले उन लोगों को जिन्होंने तौबा की है और तेरा रास्ता अख्तियार किया है। तो वो भी जब शफात करते हैं तो उनकी शफात भी क्लॉज के साथ होती है, कंडीशंस के साथ होती है। वो क्लॉज होता है कि अल्लाह ताला इनमें से जो है तौबा कर ले और तेरे बताए हुए रास्ते के इत्तबा करने वाले हो, अल्लाह ताला तू जो है इन्हें अजाबे जहीन से जो है वो बचा ले, और ए हमारे रब, और दाखिल कर उनको हमेशा रहने वाली उन जन्नतों में जिनका तूने उनसे वादा किया है, और उनके वालदेन और बीवियों और औलाद में से जो सौले हों उनको भी वहां उनके साथ ही पहुंचा दे। तू बिला शुबा कादिर मुतलक और हकीम है, और बचा दे उनको बुराइयों से। जिसको तूने कयामत के दिन बुराइयों से बचा दिया उस पर तूने बड़ा रहम किया, यही बड़ी कामयाबी है। बजालिका हुआ फौजुल अजीम के हमारे सयाद से अल्लाह ताला जो है हमें बचा ले। तो देखिए कि फरिश्तों ने भी जो है ये दो रास्ते दिखाए, दो अमली रास्ते हमें अल्लाह की जानिब पलटना और अपने मकदूर भर अल्लाह की भेजी हुई आयात का इत्तबा करना। जिन लोगों ने कुफ्र किया है कयामत के रोज उनको पुकार कर कहा जाएगा, आज तुम्हें जितना शदीद गुस्सा अपने ऊपर आ रहा है अल्लाह तुम पर उससे ज्यादा गजबनाक उस वक्त होता था जब तुम्हें ईमान की तरफ बुलाया जाता था और तुम कुफ्र करते थे। तो गर्ज अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है उन्हें ये बताएंगे यू नो कि आज जिस कैफियत से तुम गुजर रहे हो, जो झुंझलाहट और झुंझलाहट से ज्यादा जो गुस्सा तुम्हें आ रहा है, वो कहेंगे ए हमारे रब, तूने वाकई हमें दो दफा मौत और दो दफा जिंदगी दे दी। ये दो दफा वाली मौत क्या है? तो देखिए हमें एक्चुअली हमारा जो एक ऑर्गेनिक लाइफ का कॉन्सेप्ट है, एक बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट, उसमें हमें लगता है कि जिंदगी जो है वो सब कुछ है और मौत इज द एब्सेंस ऑफ लाइफ, राइट? जबकि जो हमारे इस्लामिक लिटरेचर और इस्लामिक फिलोसफी है उसके अकॉर्डिंग टू दैट मौत जो है वो एब्सेंस ऑफ लाइफ नहीं है, बल्कि मौत भी एक एंटिटी है। जैसे अल्लाह ताला ने जिंदगी की तख्लीक की है, उसी तरह से अल्लाह ताला ने मौत की भी तख्लीक की है। तो ये दो दफा मौत कौन सी है कि पहले हम मौत की हालत में थे, फिर अल्लाह ने हमें जिंदगी बख्शी, फिर हम इस दुनिया में मरते हैं और फिर हमें दोबारा जो जिंदगी मिलेगी वो
कयामत में, आखरत में मिलेगी। तो इस तरह से हमारी दो जिंदगियां हैं और हमारी दो मौतें हैं। अब हम अपने कसूरों का एतराफ करते हैं, क्या अब यहाँ से निकलने की भी कोई सबील है? जवाब मिलेगा, ये हालत जिसमें तुम मुब्तिला हो इस वजह से है कि जब अकेले अल्लाह की तरफ तुम्हें बुलाया जाता था तो तुम मानने से इनकार कर देते थे, और जब उसके साथ दूसरों को मिलाया जाता था तो तुम मान लेते थे। अब फैसला अल्लाह बुजुर्गो बरतर के हाथ है। तो गर्ज ये कि मानते तो वो भी थे, लेकिन ऐसा मानना जो शिर्क के साथ हो वो अल्लाह के यहाँ ना मानने ही के बराबर है। वही है जो तुमको अपनी निशानियां दिखाता है और आसमान से तुम्हारे लिए रिस्क नाजिल करता है, मगर निशानियों के मुशाहिदे से सबक सिर्फ वो शख्स लेता है, इल्ला मन युनीब, जो अनाबत रखता है। अनाबत यानी जो तवज्जो से जो है, जो तवज्जो मैंने देता है, किसकी तरफ तवज्जो देता है अल्लाह। देखिए हमने एक हमारी हमारी दुनिया का एक अजीब पैराडॉक्स है कि हम हमें हर चीज तो नजर आ रही होती है और हर चीज की प्रॉपर्टीज भी हम लर्न करते हैं, हर चीज के की कैरेक्टरिस्टिक्स भी मालूम करते हैं, लेकिन हम जो है इस बात से गाफिल रहना चाहते हैं कि वो जिसने इसको इसको ये कैरेक्टरिस्टिक्स बख्शी और वो जिसने उसको ये सारी सिफात और प्रॉपर्टीज बख्शी, वो जो है उसको उसकी तरफ तवज्जो करे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं कि बेशतर निशानियां हैं, कमी जो है वो हमारी तवज्जो और सोचने और समझने के इरादे की है। बस ऐ रुजू करने वालों, अल्लाह ही को पुकारो, मुखलिसीन लहुद्दीन, अपने दीन को उसके लिए खालिस करके। मुखलिसीन, इखलास, सिद्क से हम बात शुरू हुई थी और अब जो है इखलास का पहलू जो है यहाँ पर आया। वलो करीहल काफिरून, चाहे फिर वो काफिरीन को काफिरों को कितना ही नागवार क्यों ना हो। यानी हम कभी जो है मुदाहनत नहीं कर सकते कि चलो एटलीस्ट एक्सेप्टेंस तो मिल जाएगा ना, चलो एटलीस्ट ये लोग अल्लाह को मान तो लेंगे तो चलो हम भी इनकी थोड़ी बात मान लेते। नहीं, अल्लाह ताला को जो है वैसी वैसा कॉम्प्रोमाइज, वैसी मुदाहनत रिक्वायर्ड ही नहीं है। दीन में जो है ईमान उसी बेसिस पे लाना है जिस बेसिस पर अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने जो है हमें सिखाया है। वो बुलंद दर्जो वाला मालिक अर्श है, अपने बंदों में से जिस पर चाहता है अपने हुक्म से रूह नाजिल कर देता है। अब ये रूह जो है रूह जिब्राइल अमीन भी हो सकते हैं, और ये रूह जो है रूह है वही जो है उसका भी वो भी एक इंटरप्रिटेशन है, ताकि वो मुलाकात के दिन से खबरदार कर दे। वो दिन जबकि सब लोग बेपरवाह होंगे, अल्लाह से उनकी कोई बात भी ना छुप, सॉरी उस दिन जबकि यौमा हम बारिजून, जब जबकि सब लोग बेपर्दा होंगे, सब लोग खुल कर आ जाएंगे, है ना, यानी कोई भी चीज छुपी नहीं होगी। जैसे आज इस दुनिया में हर चीज जो है, जो रियलिटी है वो छुपी हुई है, जो सिर्फ आराइश है, जिसे सजाया गया है, वो सजावट हमें नजर आती है, चीजों की हकीकत हमें नहीं नजर आती। पर उस दिन जो है हर चीज जो है वो खुल जाएगी, कोई भी चीज जो है पर्दों में नहीं रहेगी, रैप्स में नहीं रहेगी, अल्लाह से उनकी कोई बात भी छुपी हुई ना होगी। उस रोज पुकार कर पूछा जाएगा, आज बादशाही किसकी है? सारा आलम पुकार उठेगा, अल्लाह वाहिद कहार की। कहा जाएगा, आज हर मुतनफ्फिस को उसकी कमाई का बदला दिया जाएगा जो उसने की थी, आज किसी पर कोई जुल्म ना होगा, और अल्लाह हिसाब लेने में बहुत तेज है। डराओ इन लोगों को उस दिन से जो करीब आ लगा है। तो 1400 साल पहले ही कहा गया कि डराओ जो उस दिन से जो करीब आ लगा है। तो कोई कहेगा, अरे 1400 साल तो इस कुरान को नाजिल होके हो गया, कहाँ आया 1400 साल से नहीं आया, तो कब आएगी कयामत? अल्लाह ताला बार बार हमसे ये फरमाता है कि कयामत तो दरअसल वही मोहलत अमल है। हमें कयामत, और जैसे ये मोहलत अमल खत्म हुई हमारी कयामत जो है हम पर आ गई। तो जब जो करीब आ लगा है, जब कलेजे मुंह को आ रहे होंगे और लोग चुपचाप गम के हुंकूट पिए खड़े होंगे, जालिमों का ना कोई मुशफिक दोस्त होगा और ना कोई शफी जिसकी बात मानी जाए। अल्लाह निगाहों की चोरी तक से वाकिफ है और वो राज तक जानता है जो सीनों में छुपा कर रखे गए हैं। अब देखिए इसके बाद और क्या जो है नाजिल फरमाए अल्लाह रब्बुल आलमीन, कि अल्लाह ताला हमारी हर चीज से वाकिफ है, वो खुफिया राज और
और आंखों की निगाहों की चोरी तक से जो है वो वाकफियत रखता है, और अल्लाह ठीक ठीक बेलाग फैसला करेगा। रहे वो लोग जिनको ये मुशरिकीन अल्लाह को छोड़कर पुकारते हैं, वो किसी चीज का भी फैसला करने वाले नहीं है, बिलाशुबा अल्लाह ही सब कुछ सुनने और देखने वाला है। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है हमसे ये फरमा रहे हैं कि देखो तौहीद के लिए अल्लाह ताला हमें जो गुजरी हुई कौमें हैं, जो तारीख है, उससे सबक लेने की जो है तलकीन फरमाते हुए कहते हैं, क्या ये लोग कभी जमीन में चले फिरे नहीं कि उन्हें उन लोगों का अंजाम नजर आता जो इनसे पहले गुजर चुके हैं। तो यहाँ पर आसार अल्लाह ताला ने जो है सॉरी कैफा कान आकिबतुल्लज़ीना कानू मिन कब्लिहिम, वो उनसे ज्यादा ताकत कानू अशद मिनहुम कुव्वत, वो इनसे ज्यादा ताकतवर थे और इनसे ज्यादा आसार फिल अर्ध, जबरदस्त जमीन में आसार छोड़ गए हैं। तो यानी हमसे भी बहुत ज्यादा स्ट्रांग और बहुत ज्यादा एडवांस कौमें जो हैं इस दुनिया से जा चुकी हैं। अब देखिए हम भी आसार कदीमा की सैर को जाते हैं ना, मॉन्यूमेंट्स को देखने जाते हैं और इन सारे हेरिटेज स्ट्रक्चर्स को। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि देखो तुम जो है इन्हीं आसारों को जो है देखकर उनकी अजमत का और उनकी शौकत का अंदाजा लगाते हो ना, कि क्या इनकी शौक, क्या इनका शिको होगा, क्या इनकी जो है अजमत होगी। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है हमें ये बता रहा है कि अगर एक कौम ईमान से आ रही हो, उसके पास अल्लाह का ईमान ना हो, तौहीद ना हो, तो उसकी ये सारी एडवांसमेंट्स, उसकी ये सारी इन्वेंशन, उसकी ये सारा सब कुछ जो है खुद उसी का, उसी की जो है जवाल का सबब जो है वो बन जाता है। मगर अल्लाह ने उन्हें उनके गुनाहों पर पकड़ लिया, तो जो उनके गुनाह थे बिज़नूबिहिम, और फिर जो है उस गुनाह के मुकाबले में उनकी डिस्कवरीज, उनके इन्वेंशन जो है उनके किसी काम ना आए, और उनको अल्लाह से बचाने वाला कोई ना था। ये इनका अंजाम हुआ कि इनके पास इनके रसूल बयनात लेकर आए और उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। आखिरकार अल्लाह ने इनको पकड़ लिया, यकीनन वो बड़ी कुव्वत वाला और सजा देने में बहुत सख्त है। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन तारीख से जो है हमें आ, आ, कुछ एक वाकया उसे उसको तस्कीर के लिए अल्लाह ताला यहाँ पेश कर रहा है। अब जो है ये फिरौन और मूसा अलैहिस्सलाम के वाकये का एक हिस्सा है, इसकी कुछ जिसे कहेंगे पहलू हम इससे पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन यहाँ तफसील के साथ जो इसका जिक्र फरमा रहे हैं अल्लाह ताला। तो यहाँ पर एक बंदा मोमिन का जिक्र आने वाला है, इसके जरिए से, इस वाकये के जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरैश के जो लीडर्स हैं उन्हें ये फरमा रहे हैं कि देखो कौम की हकीकी खैरख्वाही जो है कैसे होती है, जैसे इस वाकये में इस बंदे मोमिन ने की। और तुम्हारा ये हाल है कि तुमको अल्लाह ताला ने चौधराहट दी, तुमको जो है बड़ाई और तुमको लीडरी दी, तो तुम उसका गलत इस्तेमाल कर रहे हो। तुम जो है उसका इस्तेमाल लोगों को जहन्नुम की तरफ धकेलने के लिए कर रहे हो। फिर अल्लाह ताला ने इस बंदे मोमिन की की के कैरेक्टर से जो है उन लोगों को एड्रेस किया है जो अब तक किसी मसलहत की वजह से अपने ईमान को छुपाए हुए थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस वाकये के जरिए से हमें बताने की कोशिश की है कि ईमान के रास्ते में मसलहत इंसान डेफिनेटली अख्तियार कर सकता है, और ये उस वक्त तक जायज रहती है जब तक इसका मकसद ईमान और अहले ईमान की हिफाजत हो, या तो ईमान और अहले ईमान की हिफाजत और उनकी फलाह व बहबूद से इसका मकसूद होती है। लेकिन जब ये पता चल जाए कि ईमान और अहले ईमान के लिए जो है ये आखिरी खतरा दरपेश है, यानी आप कोई सुनने वाला नहीं है, तब जो है इसी मर्द मोमिन की तरह जिसका जिक्र हम पढ़ने जा रहे हैं, हमें भी जो है आ, आ, मैदान में उतर आना चाहिए। तीसरी जो सबक अल्लाह रब्बुल आलमीन इस इन वाकयात के जरिए से दे रहे हैं वो है कमजोर और मजलूम मुसलमानों को, कि जो लोग अल्लाह कलिमतुल हक की सरबुलंदी के लिए इस तरह जिस तरह इस मर्द मोमिन ने बाजी के लिए खेलते हैं, तो अल्लाह जो है उनका नासिर और उनका मददगार बन जाता है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, हमने मूसा को फिरौन, हामान और कारून की तरफ
अपनी निशानियों और नुमाया सनद मामूरियत के साथ भेजा। तो उन तीनों का नाम, जो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम थी, जो तीन बड़े बड़े सूरमा थे, उनकी ऑपोजिशन की थी जिन्होंने, उसमें फिरौन, उसमें हामान और उसमें कारून। मगर उन्होंने कहा साहिर है, कज़्ज़ाब है। फिर जब वो हमारी तरफ से हक उनके सामने ले आया तो उन्होंने कहा जो लोग ईमान लाकर इसके साथ शामिल हुए हैं उन सब के लड़कों को कत्ल करो और लड़कियों को जीता छोड़ दो। हालांकि ये पॉलिसी तो वो बनी इसराइल के साथ मूसा अलैहि सलाम के पैदा होने से पहले ही से कर रहे थे, लेकिन जब मूसा अलैहि सलाम और हारून अलैहि सलाम को उन्होंने देखा तो कहने लगे कि अब जो है इस पर हमें और सख्ती से जो है अमल पैरा होना चाहिए। मगर काफिरों की चाल अकारत ही गई। एक रोज फिरौन ने अपने दरबारियों से कहा छोड़ो मुझे, मैं इस मूसा को कत्ल किए देता हूँ, और पुकार देखे ये अपने रब को, मुझे अंदेशा है कि ये तुम्हारा दीन बदल डालेगा या मुल्क में फसाद बरपा करेगा। दीन किस तरह से बदलेगा? क्योंकि मूसा अलैहि सलाम फरमा रहे एक अल्लाह रब को जो है मानो, जबकि उस तो खुद अपने आप को रब कहता था। और मुल्क में फसाद, यानी अगर जो है इस दीन की दावत से हमारी कौम के लोग मुतासिर हो गए तो फिर जो है यहाँ पर जो है फसाद रोनुमा हो जाएगा। मूसा ने कहा मैंने तो हर उस मुतकब्बिर के मुकाबले में जो यौमुल हिसाब पर ईमान नहीं रखता अपने रब और तुम्हारे रब की पनाह ले ली है। ये था उनका जवाब। इस मौके पर आले फिरौन में से एक शख्स, एक मोमिन शख्स जो अपना ईमान छुपाए हुए था, बोल उठा। यानी अभी तक जो है उन्होंने अपना ईमान जाहिर नहीं किया था क्योंकि वो एरिस्टोक्रेसी में से था, वो फिरौन की ग्रुप में से था, मैंने हो सकता है उसके यहाँ कोई इम्पोर्टेंट पोजिशन पर भी जो है वो था। क्या तुम एक शख्स को सिर्फ इस बना पर कत्ल कर दोगे कि वो कहता है मेरा रब अल्लाह है, हालांकि वो तुम्हारे रब की तरफ से और तुम्हारे पास बयानात ले आया? अगर वो झूठा है तो उसका झूठ खुद उसी पर पलट पड़ेगा, लेकिन अगर वो सच्चा है तो जिन हौलनाक नतायज का वो खौफ तुमको दिलाता है उनमें से कुछ तो तुम पर जरूरी आ जाएंगे। अल्लाह किसी ऐसे शख्स को हिदायत नहीं देता जो हद से गुजर जाने वाला हो और कज्जाब हो। तो मुसरिफुन कज्जाब, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ दो लफ्ज जो है इस्तेमाल फरमाए हैं, मुसरिफ कज्जाब, इसराफ। इसराफ का ये लफ्ज हम दूसरी जगह भी पढ़ चुके हैं। यहाँ पर इसराफ जो है वो शिर्क के माने में है और कज्जाब जो है डिनाइल के माने में है। ऐ मेरी कौम के लोगों, आज तुम्हें बादशाही हासिल है और जमीन में तुम गालिब हो, लेकिन अगर खुदा का अजाब हम पर आ गया तो फिर कौन है जो हमारी मदद कर सकेगा? फिरौन ने कहा मैं तो तुम लोगों को वही राय दे रहा हूँ जो मुझे मुनासिब नजर आती है। अब देखिए ये बात बंद है, मोमिन जो है इतने उनका जो पूरा खुतबा है उतना तासीरी है कि अब जो है फिरौन थोड़ा बदहवास हो रहा है, तो घड़ी घड़ी जो है उनकी बात में कैसे जो अपनी बात ले आएगा लोगों का ध्यान बटाने के लिए या उन्हें असल जो दावत है उससे फेरने के लिए। और मैं उसी रास्ते की तरफ तुम्हारी रहनुमाई करता हूँ जो ठीक है, यानी ये फिरौन साहब कह रहे हैं। वो शख्स जो ईमान लाया था उसने कहा ऐ मेरी कौम के लोगों, मुझे खौफ है कि कहीं तुम पर भी वो दिन ना आ जाए जो इससे पहले बहुत से जत्थों पर आ चुका है, जैसा दिन कौम नूह और आद और समूद और उनके बाद वाली कौमों पर आया था। और ये हकीकत है कि अल्लाह अपने बंदों पर जुल्म का कोई इरादा नहीं रखता। ए कौम, मुझे डर है कि कहीं तुम पर फरियाद फवां का दिन ना आ जाए। देखिए उसने हर हर तरीके से जो है अपनी कौम को याद दिलाने की कोशिश की। जब तुम एक दूसरे को पुकारोगे और भागे भागे फिरोगे मगर उस वक्त अल्लाह से बचाने वाला कोई ना होगा। सच ये है कि जिसे अल्लाह भटका दे उसे फिर कोई रास्ता दिखाने वाला नहीं होता। अब देखिए आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है उनकी बदमाशियां बता रहे हैं। इससे पहले यूसुफ तुम्हारे पास बयानात लेकर आए थे मगर तुम उनकी लाई हुई तालीम की तरफ से शक ही में पड़े रहे, तो कोई बहुत अच्छा रिस्पॉन्स इन्होंने यूसुफ अलैहि सलाम को भी नहीं दिया था। अब जब उनका इंतकाल हो गया तो तुमने कहा अब उनके बाद कोई रसूल जो है अल्लाह की जानिब से ना आएगा। तो ये ऐसा उन्होंने क्यों किया? क्योंकि जो है वो बहुत बेदिली से अपने नबी की तालीम को मान रहे थे, लगे बांधे रहते ना, यानी गन पॉइंट पे किसी को फॉलो करना। तो वो ऐसा होता है कि हम जैसे ही थोड़ी सी स्पेस मिलती है हम जो है उसका उस खतरे को टाल देना चाहते हैं।
ये थी उनकी सिफत। तो जब यूसुफ अलैहि सलाम का इंतकाल हो गया तो उनने कहा चलो अब ये मुसीबत ये गई हमारी तरफ से, यू नो, ये सुकून का सांस लिया अब हमने के जब देखो जब हराम हलाल और यही सारी चीजें जो है सुनते रहो। और उन्होंने कहा कि अब अल्लाह कोई रसूल हरगिज ना भेजेगा। इस तरह अल्लाह उन सब लोगों को गुमराही में डाल देता है जो हद से गुजरने वाले और शक्की होते हैं। तो मुसरिफुन मुर्ताब, क्योंकि देखिए हम जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानियां करते हैं तो ऐसा तो उसका एक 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 लाजमी नतीजा ये होता है कि हमारे दिल में जो है फिर नफाक और शक जो है वो भी जो है आ जाता है। तो इट्स अ साइकिल जो हमारा अंदरून है वो हमारे अमाल को जो है सपोर्ट करता है और हमारे जो एक्शंस हैं वो हमारी थॉट्स को फीड करते हैं, हमारी हमारे दिल के एहसास को फीड करते हैं। तो इसीलिए इन दोनों की चेक और बैलेंस जो है वो बहुत जरूरी है। और अल्लाह की आयत में झगड़े करते हैं बगैर इसके कि इनके पास कोई सनद या दलील आई हो। तो देखिए मुसरिफ जो है वो इस तरह से करते हैं कि उनके पास कोई सनद और दलील है नहीं और जो है फिर भी झगड़ा कर। तो हमें से ये बात पता चली कि अल्लाह के मामले में कोई भी बात जो है सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल के बारे में तभी काबिले कबूल है जब वो सनद या दलील के साथ लाई जाए। ये रवैया अल्लाह और ईमान लाने वालों के नजदीक सख्त मबगूज है। इस तरह अल्लाह मुतकब्बिर और जब्बार के दिल पर ठप्पा लगा देता है। फिरौन ने कहा ए हमान मेरे लिए एक बुलंद इमारत बना ताकि मैं रास्तों तक पहुंच सकूं, आसमानों के रास्तों तक, और मूसा के खुदा को झांक कर देखूं। मुझे तो ये मूसा झूठा ही मालूम होता है। अब देखिए इस तरह से जो है उनका उनका मजाक उड़ाने की कोशिश की। इस तरह फिरौन के लिए उसकी बदअमली खुशनुमा बना दी गई और वो राह रास से रोक दिया गया। फिरौन की सारी चालबाजी उसकी अपनी तबाही के रास्ते ही में सर्फ हुई। तो उसकी सारी चालें, यू नो, राइट फ्रॉम द बिगिनिंग, यू नो, जो लोगों ने कहा कि ये बनी इसराइल ज्यादा ना हो जाए, इनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करो, इनके इनके लड़कों को खत्म कर दो, लड़कियों को जिंदा रहने दो, और फिर जो दूसरी उसकी पॉलिसीज थी वो कैसे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, उसका सारा मकर जो है अल्लाह ने उसी के जरिए से जो है उसको खत्म किया। वो शख्स जो ईमान लाया था, अब ये उसी मर्द मोमिन की गवाही है, बोला है मेरी कौम के लोगों मेरी बात मानो, मैं तुम्हें सीधा रास्ता बताता हूँ। ए कौम, ये दुनिया की जिंदगी तो चंद रोजा है, हमेशा के कयाम की जगह आखिरत ही है। जो बुराई करेगा उसको उतना ही बदला मिलेगा जितनी उसने बुराई की होगी, और जो नेक अमल करेगा खा वो मर्द हो या औरत, बशर्त ये कि वो हो मोमिन, ऐसे सब लोग जन्नत में दाखिल होंगे जहाँ उन्हें बेहिसाब रिस्क दिया जाएगा। तो गर्ज नेक अमल जो है ईमान के साथ, ईमान के दावे के साथ जो है वो उतना ही जरूरी है। ऐ कौम, आखिर ये क्या माजरा है कि मैं तो तुम लोगों को निजात की तरफ बुलाता हूँ और तुम लोग मुझे आग की तरफ दावत देते हो? तुम मुझे इस बात की दावत देते हो कि मैं अल्लाह से कुफ्र करूं और उसके साथ उन हस्तियों को शरीक ठहराऊं जिन्हें मैं नहीं जानता, हालांकि मैं तुम्हें उस जबरदस्त मगफिरत करने वाले खुदा की तरफ बुला रहा हूँ। नहीं, हक ये है और इसके खिलाफ नहीं हो सकता कि जिनकी तरफ तुम मुझे बुला रहे हो उनके लिए ना दुनिया में कोई दावत है ना आखिरत में, तो इनके पास कोई इख्तियार नहीं और हम सबको पलटना अल्लाह ही की तरफ है। तो गर्ज ये कि ये यकीन जितना पुख्ता मेरे दिमाग और मेरे जहन और मेरे दिल में होगा उतना ही जो है फिर अल्लाह ताला की आयात को मानना और उस पर अमल करना जो हमारे लिए आसान हो जाएगा। और हद से गुजरने वाले आग में जाने वाले हैं ये मुसरिफीन, यू नो। आज जो कुछ मैं कह रहा हूँ अनकरीब वो वक्त आएगा जब तुम उसे याद करोगे और अपना मामला मैं अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ और वो अपने बंदों का निगहबान है। तो देखिए उस मर्द मोमिन ने जो अपनी गवाही जो है पूरी की और आखिर में जो है उसने एक नहायत ही हमदर्दाना अंदाज में ये कहा कि मैं अपना मामला अल्लाह के सपोर्ट करता हूँ। आखिरकार उन लोगों ने जो बुरी से बुरी चालें उस मोमिन के खिलाफ चली, अल्लाह ने उन सब से उसको बचा लिया। अब अल्लाह ने कैसे बचा लिया, हालांकि वो था फिरौन की कम्युनिटी का। तो जब फिरौन वाले और उसके सारे जो ऑफिसर जो कारिंदे और उसकी जो एरिस्टोक्रेसी थी वो सब भागी थी ना मूसा के पीछे और सारे के सारे गर्क हो गए, लेकिन ये चूंकि फिरौन
सॉरी फिरौन वाले जो है गर्क हो गए, तो ये लोग ये बंदे मोमिन जो है ये फिरौन के साथ नहीं गए, तो अल्लाह ताला ने उन्हें बचा लिया। लेकिन देखिए बचा दिया जाना कब होता है, जब हमने अपने आप को आजमाइश में खरा साबित कर दिया, जब हम जो है हमने अपने अमल से उसका सबूत दे दिया और फिरौन के साथ ही खुद बदतरीन अजाब के फेर में आ गए। दोजख की आग है जिसके सामने सुबह व शाम पेश किए जाते हैं, और जब कयामत की घड़ी आ जाएगी तो हुक्म होगा कि आले फिरौन को शदीदतर अजाब में दाखिल करो। फिर जरा ख्याल करो उस वक्त का जब ये लोग दोजख में एक दूसरे से झगड़ रहे होंगे, तो यहाँ अल्लाह के रसूलों से और अहले ईमान से लड़ाई करते हैं और वहां जाकर जो है वहां पर भी आपस में लड़ रहे होंगे। दुनिया में जो लोग कमजोर थे वो बड़े बनने वालों से कहेंगे। अब यहाँ पे कुछ लीडर थे और कुछ जो है मुरीद थे और कुछ पीर थे, तो यहाँ पर अब जो है वहां जाके क्या होगा उन लीडरों का और उनके फॉलोअर्स का। हम तुम्हारे ताबे थे, अब क्या यहाँ तुम नारे जहन्नम की तकलीफ के कुछ हिस्से से हमको बचा लोगे? ये कितने भोले हैं ना कि वहां उनसे कह रहे हैं कि हम तो आपके पीछे चल चल के इस अंजाम को पहुंचे हैं, तो हमारे अंजाम का कुछ हिस्सा आपको ले लेना चाहिए। वो बड़े बनने वाले जवाब देंगे, हम सब यहाँ एक हाल में है और अल्लाह बंदों के दरमियान फैसला कर चुका है। फिर ये दोजख में पड़े हुए लोग जहन्नम के अहलकारों से कहेंगे, अपने रब से दुआ करो कि हमारे अजाब में बस एक दिन की तख़फीफ कर दे, यानी इतनी सी राहत हो जाए, रो थोड़ा ब्रीदिंग स्पेस अल्लाह नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक मिल जाए। वो पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास तुम्हारे रसूल बैनात लेकर नहीं आते थे? तो वो जितने भी जहन्नम पे दारोगा मुकर्रर है उन्हें ये बात बियॉन्ड कॉम्प्रिहेंशन लगती है कि भाई जब तुमको पहले से बता दिया गया था कि ये अंजाम होगा तो तुमने क्यों नहीं बचने का सामान किया? तो जब भी उनको वो लोग पुकारेंगे और उनसे मदद मांगेंगे, वो हैरान होकर पूछेंगे कि आखिर आप लोग यानी यानी जहन्नुम में जाना जो है वो ऑटोमेटिक नहीं है, यानी इंसान जब अपनी सारी फैकल्टीज को जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो फितरत उसको दी है, जो एक नेचुरल डिस्पोजिशन दी है, जब वो उसके इससे इन्हिराफ करता है और उसके हर अल्लाह की बनाई बताई हुई भेजी हुई आयतों को उसकी दलीलों को उसकी निशानियों को जो है अंधा बहरा होकर जो उनके साथ डील करता है, तब कहीं जाकर जो है वो जहन्नुम का सजावार जो है वो बनता है। तो देखिए इसीलिए जो है वो लोग बार बार पूछेंगे कि हाउ कम, लाइक यू नो आप इस इंजाम को पहुंचे कैसे, क्या तुम्हारे पास तुम्हारे रसूल बैनात लेकर नहीं आते रहते? वो कहेंगे हाँ, जहन्नुम के अहलकार बोलेंगे, फिर तो तुम दुआ ही करो और काफिरों की दुआ इकारत ही जाने वाली है। तो वो फिर जवाब देंगे कि नहीं, हम आपके लिए कुछ नहीं कर सकते और तुम लोग बस दुआ करो, और दुआ का पहले ही मसदा सुना देंगे कि जो जो अल्लाह का इनकार करने वाले हैं उनकी दुआएं जो है वो कभी कबूल नहीं होती और उनकी दुआएं भी जो है अकारत ही जाने वाली हैं। यकीन जानो कि हम अपने रसूलों और ईमान लाने वालों की मदद इस दुनिया की जिंदगी में भी लाजमन करते हैं और उस रोज भी करेंगे जब गवाह खड़े होंगे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है ललन सुरु रसूलना वल्लजीना आमनु फिल हयात दुनिया, अल्लाह ताला ऐसे नहीं कह रहे हैं कि बस जाओ अब दुनिया में और अकेले अकेले सब चीज से निपट लो और फिर हम ऊपर आओगे तब तुमको जो है बताएंगे। अल्लाह ताला तो ये वादा भी कर रहा है, ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है हमें हमें बोनस जो है दे रहा है कि इस दुनिया में जब हम उसके रास्ते में खड़े हों और उसके अहकाम की रहो और उसके फरामीन की पाबंदी के लिए खड़े हों तो अल्लाह ही भी जो है वो हमारा हामी और नासिर बनता है। जब जालिमों को उनकी माजरत कुछ भी फायदा ना देगी और उन पर लानत पड़ेगी और बदतरीन ठिकाना उनके हिस्से में आएगा। आखिर देख लो कि मूसा की हमने रहनुमाई की। अब देखिए हमें ये लगता है कि ओ वाह अल्लाह ताला प्लीज हमें भी जो है तेरी तेरी नुसरत जो है वो हासिल हो जाए और हमें भी अहले ईमान में शामिल कर दे कि तू जो है हमारा हामी बन जाए। तो अब यहाँ कुरान करीम में बताया जा रहा है कि अल्लाह की नुसरत किस शक्ल में आती है, और तारीख से एक बहुत ही रोशन एग्जाम्पल दिया और वो मूसा अलैहि सलाम का, कि आखिर देख लो तुम खुद ही देख लो कि मूसा की हमने रहनुमाई की और बनी इसराइल को इस किताब का वारिस बना दिया। तो गर्ज ये कि ये किताब जो अल्लाह ताला के अहकाम और कवानीन रखती है, ये दरअसल अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से
एक नासिर है हमारी, बिकॉज अगर ये किताब नहीं होती तो हम कैसे जान सकते थे यू नो कि सिरात मुस्तकीम क्या है। तो जब हम अल्लाह की दी हुई, आई मीन यू नो जो सबसे बड़ी अल्लाह की हिमायत और नुसरत हमें इस दुनिया में हासिल है और जो आज भी है, वो है अल्लाह ताला की किताब, जो अक्ल दानिश रखने वालों के लिए हिदायत और नसीहत थी। पस ए नबी सब्र करो, अल्लाह का वादा बरहक है, वस्तग़फिर लिज़म्बिक और अपने कसूर की माफी चाहो, और सुबह व शाम अपने रब की हम्द के साथ उसकी तस्बीह करते रहो। तो देखिए यहाँ पर भी तस्बीह जो है हम्द के साथ, ये एक नमाज के लिए भी जो है एक फ्रेज है। तो इस्तग़फार और नमाज जो है ये वो वसीला है जिसके जरिए से हमारे अंदर सब्र की सिफत जो है वो पैदा हो सकती है। हकीकत ये है कि जो लोग किसी सनद हुज्जत के बगैर जो उनके पास आई हो अल्लाह की आयात में झगड़े कर रहे हैं, उनके दिलों में किब्र भरा हुआ है। तो यहाँ अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं कि ये इनका किब्र है, यू नो ये इनका इस्तकबार है। और ये कौन सी चीज का इस्तकबार और किब्र है? उनका उनकी उनका किरदार सियादत, यू नो कि हम तो इतने बड़े हैं, यू नो हम तुम्हारी बात क्यों सुनेंगे। जो लोग किसी सनद और हुज्जत के बगैर जो उनके पास आई हो अल्लाह की आयात में झगड़े कर रहे हैं, उनके दिलों में किब्र भरा हुआ है, मगर वो उस बुराई को पहुंचने वाले नहीं है जिसका वो सॉरी मगर वो उस बड़ाई को पहुंचने वाले नहीं है जिसका वो घमंड रखते हैं। तो ये आई मीन इंसान अगर अपने उस घमंड की वजह से अल्लाह ताला से इनकार कर रहा है, तो अल्लाह उनको दुनिया में भी जो है वो बड़ाई बड़ाई जो है नसीब नहीं करेगा। बस अल्लाह की पनाह मांगो। तो अहले ईमान को जो है ये रास्ता बताया अल्लाह ताला ने कि ऐसे इस्तकबार करने वालों और घमंड करने वालों के साथ जो है हमारा रवैया क्या हो, कि हम जो है इनके शर से महफूज रहने की पनाह अल्लाह ही से मांगे। वो सब कुछ देखता और सुनता है, आसमानों और जमीन का पैदा करना इंसानों को पैदा करने की बनिस्बत यकीनन ज्यादा बड़ा काम है, मगर अक्सर लोग जानते नहीं हैं। और ये नहीं हो सकता कि अंधा और बीना यकसा हो जाए, यानी जो नहीं देखता है और जो देखता है, और ईमानदार और सौले बदकार बराबर ठहरे, मगर तुम लोग कम ही कुछ समझते हो। तो जैसे इन रियालिटीज को हम डिनाई नहीं करते, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आखिरत कयामत इनका बरपा होना भी एक रियलिटीज है, और उसकी जो कॉन्सिक्वेंसेस है उस आखिरत को मानने या ना मानने के, वो भी जो है एक नहायत ही वाजह फर्क जो है पैदा करते हैं। और जब इतना वाजह फर्क पैदा करते हैं तो अंजाम भी जो है वो बहुत ही वाजह और क्लियर होगा। यकीनन कयामत की घड़ी आने वाली है, इसके आने में कोई शक नहीं, मगर अक्सर लोग नहीं मानते। तुम्हारा रब कहता है, अब कितनी अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से जो है ये हम बंदों के लिए अल्लाह ताला ने आसानी फरमाई। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मुझे पुकारो उनी फस अस्तजिब लकुम, यानी हुक्म दिया कि तुम्हारा रब जो है ये कहता है कि मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। तो ये एक बहुत बड़ी अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से हमें ऑफर है कि अल्लाह ताला जो है फरमा रहा है कि मुझसे दुआ मांगो। अब दुआ जो है वो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अद्दुआ हुवल इबादा, के जो इबादत का जो मग़ज़ है, इबादत का जो इसेंस है, वो दुआ है। यानी दुआ इतनी इंपॉर्टेंट चीज है। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है दुआओं के ताल्लुक से हमें जो है बहुत सारी इंस्ट्रक्शंस, और उसके दुआओं के लिए ना हमारे अंदर एक एक जज्बा पैदा हो इसके लिए भी जो है बहुत सारी जाबजा अहादीस जो है हमें जखीरे में मिलती हैं। अब ये जो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैं जो हूँ इसका जवाब देता हूँ, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। तो कुछ लोगों के जहन में ये ख्याल आ सकता है कि अरे मैं तो इतने सालों से ये चीज मांग रही हूँ लेकिन अल्लाह ताला मुझे दे ही नहीं रहे। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी जब कभी अल्लाह से दुआ मांगता है, अल्लाह उसे या तो वो चीज दे देता है जिसकी उसने दुआ की थी, या उसी दर्जे की कोई बला उस पर आने से रोक देता है।
बशर्त ये कि वो किसी गुनाह की या कतई रहने की दुआ ना करे। फिर एक दूसरा, एक ऐसी ही मिलती जुलती दूसरी रिवायत है जिसमें फरमाया मुसनद अहमद की कि एक मुसलमान जब भी कोई दुआ मांगता है बशर्त ये कि वो किसी गुनाह या कतई रहने की दुआ ना हो, तो अल्लाह ताला उसे तीन सूरतों में से किसी एक सूरत में कबूल फरमाता है। या तो उसकी वो दुआ इसी दुनिया में कबूल कर ली जाती है, या उसे आखरत में अज्र देने के लिए महफूज रख लिया जाता है, या उसी दर्जे के किसी आफत को उससे आने पर रोक दिया जाता है। फिर अब ये कि दुआओं में हमें ये भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है कि नहायत ही दिल जमाई के साथ और नहायत ही कॉन्फिडेंस के साथ अल्लाह से दुआ मांगनी है। बुखारी की ये हदीस है जिसको अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु जो है बयान फरमाते हैं कि तुम में से जब कोई शख्स दुआ मांगे तो यूं ना कहे कि खुदाया मुझे बख्श दे अगर तू चाहे, मुझ पर रहम कर अगर तू चाहे, यानी अल्लाह ताला अगर तू चाहे तो बख्श वरना मत, ऐसे नहीं, बल्कि उसे कतईयत के साथ कहना चाहिए कि खुदाया मेरी फला हाजत पूरी कर। तो यानी देयर हैज टू बी सो मच ऑफ क्लैरिटी इन व्हाट आई एम आस्किंग अल्लाह ताला। दूसरी रिवायत हजरत अबू हुरैरा ही से इन अल्फाज में आई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह से दुआ मांगो उस यकीन के साथ के वो कबूल फरमाएगा। तो जितनी ज्यादा हमारी दुआओं में यकीन का आंसर होगा उतनी ज्यादा जो है उसकी कबूलियत की पॉसिबिलिटीज जो है वो बढ़ जाती हैं। अब एक दूसरी हदीस है मुस्लिम की जिसमें आप ने फरमाया कि बंदे की दुआ कबूल की जाती है बशर्त ये कि वो किसी गुनाह की या कतई रहमी की दुआ ना करे और जल्दबाजी से काम ना ले। अर्ज किया गया, जल्दबाजी क्या है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? फरमाया जल्दबाजी ये है कि आदमी कहे मैंने बहुत दुआ की बहुत दुआ की, मगर मैं देखता हूँ कि मेरी दुआ कबूल ही नहीं होती, और ये कहकर आदमी थक जाए और दुआ मांगनी छोड़ दे। तो ये जो है जल्दबाजी है, दुआ मांगना छोड़ देना जो है ये अच्छी चीज नहीं है। अल्लाह ताला हमें हमेशा अल्लाह ताला से मांग, ना सिर्फ ये बल्कि वो चीजें जो हमारे अख्तियार में है उसको भी मांगने के जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें फरमाया कि उसको भी अल्लाह ताला से मांगो। इसलिए कि एक जूते का तस्मा जो है उसकी हाजत रवाई भी अल्लाह से करो, किसी और से ना करो। हाँ, हालांकि हो सकता है वो तुम्हारे पास है। तो हर चीज अल्लाह ताला से जब हम मांगते हैं वो भी जो शायद हमारे अख्तियार में है, तो उससे ये होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है कि अल्लाह ही मुझे ये देने वाला है, इस कॉन्सेप्ट की बालादस्ती जो है वो हमेशा मेरे जहन पर रहती है। जो लोग घमंड में आकर मेरी इबादत से मुंह मोड़ते हैं जरूर वो जलील खार होकर जहन्नुम में दाखिल होंगे। वो अल्लाह ही तो है जिसने तुम्हारे लिए अब इसके बाद दोबारा से तौहीद और आखरत के दलाइल जो है पेश किए जा रहे हैं, जिसने तुम्हारे लिए रात बनाई ताकि तुम उसमें सुकून हासिल करो और दिन को रोशन किया। हकीकत यह है कि अल्लाह लोगों पर बड़ा फजल फरमाने वाला है, मगर अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते। तो अल्लाह की नेमत अल्लाह के शुक्र को सजावार करती है। वही अल्लाह जिसने तुम्हारे लिए कुछ किया है, तुम्हारा रब है, हर चीज का खालिक, इसके सिवा कोई माबूद नहीं। फिर तुम किधर से बहकाए जा रहे हो? इस तरह वो सब लोग बहकाए जाते रहे हैं जो अल्लाह की आयात का इनकार करते रहे थे। तो गर्ज ये कि अल्लाह ताला की आयात का इनकार जो है ये इसी तरह जो है हमें बहस व मुबाहसे और इन सारी चीजों की तरफ भी जो इंसान को ढकेल देता है। वो अल्लाह ही तो है जिसने तुम्हारे लिए जमीन को जाए करार बनाया और ऊपर आसमान का गुम्बद बना दिया, जिसने तुम्हारी सूरत बनाई और बड़ी उम्दा बनाई, जिसने तुम्हें पाकीजा चीजों का रिस्क दिया। वही अल्लाह जिसके काम है तुम्हारा रब है, बेहिसाब बरकतों वाला है, वो कायनात का रब, वही जिंदा है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसी को तुम पुकारो अपने दीन को उसके लिए खालिस करके। तो देखिए बार बार इखलास का मुतालबा किया जा रहा है। इखलास इज नथिंग बट तौहीद। इसी यही वजह है कि जो कुल हुवल्लाहु अहद जो सूरा है उसमें हालांकि इखलास लफ्ज नहीं है उस सूरा में शामिल, लेकिन उस सूरा का नाम इखलास है। इसलिए कि सबसे पहला इखलास जो मतलूब है वो है तौहीद, उसी को पुकारो अपने दीन को उसके लिए खालिस करके। सब
सारी तारीफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के लिए है। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों से कह दो कि मुझे तो उन हस्तियों की इबादत से मना कर दिया गया है जिन्हें तुम अल्लाह को छोड़कर पुकारते हो। तो वो लोग जो हुज्जतें करने और मुनाजरे करने आए, उनके लिए जो है वो ये फैसला कुन जवाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिलवा दिया गया। मैं ये काम कैसे कर सकता हूँ जबकि मेरे पास मेरे रब की तरफ से बयानात आ चुकी हैं, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं रब्बुल आलमीन के आगे सरे तस्लीम खम कर दूं। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी, जैसे हम कहेंगे कि ऐलान है हुज्जत तमाम हो जाने के बाद। वही तो है जिसने तुमको मिट्टी से पैदा किया, फिर नुतफे से, फिर खून के लोथड़े से, फिर वो तुम्हें बच्चे की शक्ल में निकालता है, फिर तुम्हें बढ़ाता है ताकि तुम अपनी पूरी ताकत को पहुंच जाओ, फिर और बढ़ाता है ताकि तुम बुढ़ापे को पहुंचो, और तुम में से कोई पहले ही वापस बुला लिया जाता है। ये सब कुछ इसलिए किया जाता है ताकि तुम अपने मुकर्रर वक्त तक पहुंच जाओ, और इसलिए कि तुम हकीकत को समझो, लअल्लकुम तअक्लून। तो बार बार अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें ये बताते हैं कि ये दुनिया अल्लाह ताला ने इस तरह बनाई है कि ये तमाम हकायक जिसकी तालीम कुरान हमें देता है वो ऑलरेडी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है इस दुनिया में रख छोड़ी है। एज इफ यू नो, ये दुनिया एक तालीम गाह है हमारे लिए, और ये निशानियां जो है जा बजा इसमें मौजूद हैं, जिनको इन निशानियों को मानना और इनको समझना जो है वो हमारी इसलाह के लिए और हमारी फलाह दोनों ही के लिए जो है बहुत ज्यादा जरूरी है। वही है जिंदगी देने वाला और वही मौत देने वाला है। वो जिस बात का भी फैसला करता है, बस एक हुक्म देता है कि वो हो जाए और वो हो जाती है। तो दुनिया में जो कुछ भी है वो सिर्फ अल्लाह ताला के कलमाए कुन का जो है कलमाए कुन से होता है। तुमने देखा उन लोगों को जो अल्लाह की आयात में झगड़े करते हैं, कहाँ से वो फिराए जा रहे हैं? ये लोग जो इस किताब को और उन सारी किताबों को झुठलाते हैं जो हमने अपने रसूलों के साथ भेजी थी, अनकरीब उन्हें मालूम हो जाएगा जब तौफ उनकी गर्दनों में होंगे और जंजीर जिनसे पकड़ कर वो खौलते हुए पानी की तरफ खींचे जाएंगे और फिर दोजख की आग में झोंक दिए जाएंगे। तो गर्ज ये कि जिसने जैसी बुराई कमाई होती है उसकी सजा भी उसी बुराई के मुताबिक ही उसे दी जाती है। फिर उनसे पूछा जाएगा कि अब कहाँ है अल्लाह के सिवा वो दूसरे खुदा जिनको तुम शरीक करते थे? वो जवाब देंगे, खोए गए वो हमसे, बल्कि हम इससे पहले किसी चीज को ना पुकारते थे। इस तरह अल्लाह काफिरों का गुमराह होना मुहक्किक कर देगा। उनसे कहा जाएगा, अब देखिए ये जो आयत है ये बहुत ज्यादा हिला देने वाली है। अल्लाह ताला फरमाता है, जालिकुम बिमा कुंतुम तफरहून फिल अर्द, तुम ये अंजाम को इसलिए पहुंचे क्योंकि तुम ये दो काम करते थे, तफरहून और तमरहून। तफरहून का मतलब है कि तुम अपने एंटरटेनमेंट में मगन थे, क्योंकि अल्लाह ताला जो है ने तुम्हें जो है दुनिया में वसत दी थी, रिस्क दी थी, रिस्क दिया था और बहुत सारी नेमतें दी थी। तो बजाय उसके कि तुम इसको पाके अल्लाह की जाने पलटते, तुम उसमें मगन हो गए, तफरहून बगैर अल हक, यानी बगैर अल हक यानी जिसमें जो जो सही तरीका नहीं है। तफरी से हमारे हमारे यहाँ मना नहीं किया गया है, तफरी का भी वो तरीका हमारे यहाँ मुकर्रर किया गया है। और तफरी वो जो हमारे सोल को, हमें तफरी जो वर्ड है इसमें ही जो है फरहत और तमानियत है, और फरहत और तमानियत जो है वो रूह की होती है जिसके जरिए से इंसान जो है ताजगी और अंदर तक जो है तफरी फील करता है। दूसरा फरमाया वबिमाकुम तुम तमरहून। तमरहून का मतलब यह है कि उस पर जो है इतराते थे, उस पर जो है बड़ाई और घमंड करते थे, इस्तकबार जो है वो करते थे। अब जाओ जहन्नुम के दरवाजों में दाखिल हो जाओ, हमेशा तुमको वहीं रहना है, बहुत ही बुरा ठिकाना है मुतकब्बरीन का। अब इन मुतकब्बरीन के सामने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को जो हुक्म दिया गया वो है,
सब्र करो, अल्लाह का वादा बरहक है। अब खा हम तुम्हारे सामने ही इनको उन बुरे नतायज का कोई हिस्सा दिखा दें जिनसे हम इन्हें डरा रहे हैं, या उससे पहले तुम्हें दुनिया से उठा लें, पलट कर आना तो उन्हें हमारी ही तरफ से है। तो जब इत्माम हुज्जत हो जाती है, जब अल्लाह के नबियों को दुनिया में भेजा जाता है, तो उसके लाजमन दो नतीजे निकलते हैं। अगर कौम जो है उस हिदायत को कबूल कर लेती है तो उसे कामयाबियों उसे जो है वो कामयाब हो जाती है, लेकिन अगर जो है वो उसका इनकार करती है तो अल्लाह ताला की सुन्नत ये है कि वो उसे दुनिया ही में जो है अजाब से, जिस तरह से फिरौन को कर कर किया गया, ऐसे अजाब जो है वो देता है, और आखिरत में उससे बड़ा अजाब होगा। ए नबी, तुमसे पहले हम बहुत से रसूल भेज चुके हैं जिनमें से बाज के हालात हमने तुमको बताए हैं और बाज के नहीं बताए। कुरान करीम जो है वो 25 नबियों के नाम लेकर, रसूलों के नाम लेकर जिक्र करता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह ताला ने दुनिया में बस इन्हीं 25 को भेजा था, क्योंकि कुरान करीम खुद ये गवाही देता है, वली कुल्ली कौमिन हाद, कि हमने हर कौम के लिए एक हादी जो है वो मुकर्रर किया था। वह इम मिन उम्मतिन इल्ला खला फीहा नजीर, और कोई उम्मत ऐसी गुजरी ही नहीं जिसमें हमने कोई डराने वाला ना बनाकर भेजा गया हो। और फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें ये बताया है कि सैकड़ों और लाखों में है तादाद यू नो अंबिया की, नबियों की, जो इस दुनिया में भेजे गए। तो अल्लाह ताला कुरान करीम में हमें बता रहे हैं कि बास के हालात हमने तुम्हें बताए हैं जिनसे तुम इबरत जो है वो हासिल कर सकते थे, और बास के हमने नहीं बताए। किसी रसूल की भी ये ताकत ना थी कि अल्लाह के इज्न के बगैर खुद कोई निशानी ले आता। अब उन सारे नबियों ने, उन बरगजीदा नबियों ने जो भी निशानियां बताई, चाहे मुर्दे को जिंदा कर दिया या या कोई और निशानी भी दिखाई, वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के इज्जत से थी। उसमें उनके उनके कमाल नहीं बल्कि अल्लाह का कमाल था। फिर जब अल्लाह का हुक्म आ गया तो हक के मुताबिक फैसला कर दिया गया, और उस वक्त गलतकार लोग खसारे में पड़ गए। तो यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, खसीरा हुनालिकल मुबतिलून, तो जो बातिल को मानने वाले थे, खसारा जो है वो उनका, उनकी किस्मत में जो है वो लिख दिया गया। अल्लाह ताला जो है हमें ऐसे अंजाम से बचाए, हमें ऐसे खुसरान से बचाए। अल्लाह ही ने तुम्हारे लिए ये मवेशी जानवर बनाए हैं ताकि इनमें से तुम पर इनमें से किसी पर तुम सवार हो और किसी का गोश्त खाओ। इनके अंदर तुम्हारे लिए और भी बहुत से मुनाफे हैं। ये मुनाफे हम पढ़कर आए हैं सूरतुन्नहल में और सूरतुल और दूसरी जो सूरतें हैं, कि किस तरह से अल्लाह ताला ने दूध है, शहद है, ये इतने अलग अलग मुनाफे और मनफात की चीजें जो है हमें इन इन जानवरों के जरिए से दी। वो इस काम भी आते हैं कि तुम्हारे तुम्हारे इस दुनिया में जहाँ जाने की हाजत हो वहां तुम उन पर पहुंच सको। तो हमारे एज अ मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, एज अ मीन्स ऑफ कनेक्टिंग भी अल्लाह ने इन्हें बनाया है, उन पर भी और कश्तियों पर भी तुम सवार किए जाते हो। अल्लाह अपनी ये निशानियां तुम्हें दिखा रहा है, आखिर तुम उसकी किन किन निशानियों का इनकार करोगे। तो अल्लाह ताला अपनी रुबूबियत का ये सामान जो उसने हर तरफ किया हुआ है, उसने ये नहीं किया कि हमें अगर खाने की जरूरत थी तो हमें सिर्फ एक रोटी दे दी, उसमें भी इतनी रंगारंगी और तनव्वो अल्लाह ने पैदा किया। फिर अगर हमें कनेक्शन की जरूरत थी तो हमें कोई एक सवारी अल्लाह ताला दे देते, नहीं, अल्लाह ने ऐसा भी नहीं किया, अल्लाह ने उसमें भी इतनी रंगारंगी रखी। तो गर्ज ये कि उसने जो दिया उसमें भी इतनी अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमानियत और के जलवे और उसकी शान जो है वो उससे नुमाया होती रहती है कि इंसान के लिए और कोई ऑप्शन ही नहीं रह जाता कि वो अपने ऐसे रहमान रब को जो है उसका इनकार करे या उसके साथ जो है वो दूसरों को शरीक ठहराए। फिर क्या ये जमीन में चले फिरे नहीं है कि इनको उन लोगों का अंजाम नजर ना आता जो इनसे पहले गुजर चुके हैं? वो इनसे तादाद में ज्यादा थे, इनसे बढ़कर ताकतवर थे, और जमीन में इनसे ज्यादा शानदार आसार छोड़ गए हैं। जो कुछ कमाई उन्होंने की थी आखिर वो उनके किस काम आई? सो हमारी गलत फहमी ये होती है कि हम थोड़ी सी नेमतें पाकर समझने लगते हैं कि ऐसा तो शायद कोई और था ही नहीं जिसे ये मिला हो, और अल्लाह की नेमतें पाकर उसकी शुक्रगुजारी करने के बजाय अकड़ने लगते हैं, अल्लाह ताला की नाफरमानी करने लगते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इतनी छोटी सी नेमत पा के तुम इतना फूल रहे हो, जरा देखो दुनिया में क्या तुमने आसार नहीं देखे? उन्होंने जो छोड़े हैं, जो अब उनके जो है मदफन बने हुए हैं, उसी में अल्लाह ने उन्हें धसा के रख दिया।
और वो उनके किसी काम ना आए। क्यों काम ना आए? उनकी सारी दौलत, उनकी सारी साइंटिफिक एडवांसमेंट उनके किसी काम ना आए, क्योंकि वो अखलाकी तौर पे दिवालिया हो चुके थे। तो अल्लाह ताला हमें ऐसे अखलाकी दिवालियेपन से जो है महफूज मामून रखे। जब उनके रसूल उनके पास बैनात लेकर आए, तो वो उसी इल्म में मगन रहे जो उनके अपने पास था। उस इल्म में मगन रहे, किस इल्म में मगन रहे, यानी जो ऑलरेडी उनके पास होने का। अरे छोड़ो ये सब, कौन पढ़े पढ़ाए, कौन देखे, ये सिर्फ डराते हैं ना, अल्लाह के अजाब से डरो, आखिरत से डरो, छोड़ो इन सब पे कौन ध्यान देगा। अभी तो हमको बहुत सारा काम है, अभी तो हम बहुत मसरूफ है, हमारे पास वक्त नहीं है, हम अभी अपनी जिंदगी ही में मगन रहेंगे। फरीहू बिमा इंदहुम, और बहुत ही खुश थे वो उसमें, उन्हें किसी कमी का एहसास नहीं था कि कोई कमी है। दे वर वेरी सैटिस्फाइड, मगन रहे उसमें जो उनके पास था, और फिर उस चीज के फेर में आ गए जिसका वो मजाक उड़ाते थे। जब उन्होंने हमारा अजाब देख लिया, तो पुकार उठे कि हमने मान लिया अल्लाह वाहदहू ला शरीक को, और हम इनकार करते हैं उन सब माबूदों का जिन्हें हम शरीक ठहराते थे। मगर हमारा अजाब देख लेने के बाद उनका ईमान उनके लिए कुछ भी नाफे नहीं हो सकता था, क्योंकि ईमान तो वो मोतबर है हमारे दीन में जो अजाब देखने से पहले लाया जाए। क्योंकि फिरौन भी जब गर्क हो रहा था, तो बोलने लगा अरे रुको रुको रुको, मैं ईमान लाया मूसा और हारून के रब पर। तो क्या उस वक्त वो ईमान जो है सूदमंद और फायदामंद साबित हुआ उसके लिए? बिल्कुल नहीं, क्योंकि यही अल्लाह का मुकर्रर जाब्ता है जो हमेशा उसके बंदों में जारी रहा है, और उस वक्त काफिर लोग खसारे में पड़ गए। तो अल्लाह ताला तू हमें ऐसे खसारे से महफूज और मामून रख, तू हमें हमारी आखिरत के नुकसान से बचा ले। अल्लाह ताला तू जो नेमत भी हमें दे, वो तेरी नेमत पाकर हम तेरे और शुक्रगुजार बन जाएं। अल्लाह ताला तेरी वो नेमतें हमें तेरे कुफरान नेमत पर जो है ना ले जाएं। अब हम आते हैं हामीम सजदा, ये जो है कुरान करीम के 24वें पारे की के आखिरी हिस्सा है। इसकी जो है तकरीबन 46 आयात हैं जो इस जुज में शामिल हैं। हामीम सजदा का जो मौजू है वो भी है, वो तौहीद ही है। इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौहीद के दलाइल पेश किए हैं। साथ ही साथ जो लोग कुरान करीम की मुखालफत कर रहे थे, उनको जो है उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तंबीह दी है, उन्हें बताया है कि इसका क्या अंजाम होगा। कुरान पर ईमान लाने वालों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कामयाबी की बशारत दी है, और ये बताया है कि ये कामयाबी अपने आप नहीं आ जाएगी कि हम कहेंगे कि हाँ हम ईमान ले और अल्लाह कामयाब कर देगा। उस ईमान को मोतबर करना होगा। उस ईमान का एतबार कब? जब हम अल्लाह की पैगामात और अल्लाह के अहकामात पर अमल करने वाले होंगे, अपने अमल से जो है उसको मोतबर करेंगे, तब कहीं जाकर अल्लाह ताला इस हक की राह पर डटे रहने पर जो है अपनी अबदी कामयाबी की जो है बशारत देगा। और ये कि आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें ये बताता है कि जब तुम हक का रास्ता अपनाओगे, उससे जो है लोगों को खबरदार करने उठोगे, तो ऐसा नहीं होगा कि तुम्हें जो है फूलों के हार पहनाए जाएंगे और लोग बोलेंगे कि अरे वाह वाह क्या अच्छी बात तुमने की है, बल्कि फिर जो है तुम्हें मुखालफतों का सामना करना पड़ेगा, और उन मुखालफतों के अलरगम जो है तुम्हारा क्या रवैया होना चाहिए, वो भी जो अल्लाह ताला ने हामीम सजदा में हमें बता दिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, हामीम ये खुदाए रहमान रहीम की तरफ से नाजिल करदा चीज है। तो देखिए, हम सब हर वक्त अल्लाह से दुआ करते रहते हैं, अल्लाह हम पे रहम फरमा, अल्लाह हम पे रहम कर, हमें अपनी रहमत से जो है हमें शामिल हाल बना ले। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में हमें बताते हैं कि देखो तुम अगर अब मेरी रहमत पाना चाहते हो, तो मेरी रहमत का जो सबसे बेहतरीन मजहर तुम्हारे सामने है वो मेरी किताब है जो मैंने तुम्हारी हिदायत के लिए भेजी है, किताब उन फुस्सिलत। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन इस सूरत की जो है तौजीह फरमा रहे हैं कि ये जो सूरत है, ये सूरत जो है ये हमारे लिए जो है क्या आ, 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 इसमें हमारे लिए कंटेंट और मैटर अल्लाह ताला ने रखा है कि ये वो किताब है जो फुस्सिलत आयात हु, यानी हम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ना सिर्फ ये कि कुरान करीम नाजिल फरमाया, बल्कि उसकी तफसील भी हमें बयान कर दी, उसकी हिकमतें भी बयान कर दी।
ये भी बयान फरमा दिया कि देखो अगर इसको अपनाओगे तो क्या अंजाम तुम्हें मिलेगा, और इसका इनकार करोगे तो क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। फिर फरमाया कुरान एन अरबियन, तो इसके जो सबसे पहले मुखातिब थे वो अरब थे, तो अल्लाह ताला अगर उनको इंग्लिश में या उर्दू में कुरान नाजिल फरमाते तो उनका सबसे पहली हुज्जत ये होती कि अल्लाह ताला हम तो समझते ही नहीं है कि आप क्या क्या फरमा रहे हैं। अरबी जबान का कुरान उन लोगों के लिए जो इल्म कौम या अलमून, तो ये कौन सा इल्म है जो जो इनके इल्म में और इजाफा करेगा। लिए कौम या अलमून यानी जो इल्म रखते हैं, जो इस बात को जानते हैं समझते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है अपनी हिदायत का सामान देकर भेजता है, वो रब जो मेरी मादी जरूरियात का ख्याल रखता है, जिसने इतना सामान इस दुनिया में किया है, मेरी इस ऑर्गेनिक बॉडी के लिए, क्या वो मेरी रूह की हिदायत का सामान नहीं करेगा। उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं बशारत देने वाला और डरा देने वाला, मगर इनमें से अक्सर ने इससे रूगर्दानी की। फआरदा अक्सरुहुम, तो देखिए अक्सर लोगों की अक्सरियत यही कही कि उसने अल्लाह के इस पैगाम को, अल्लाह की इस रहमत के मजहर को कबूल नहीं किया, इससे रूगर्दानी की। अब रूगर्दानी एराज करने की बहुत अलग अलग शक्लें होती है। एक एराज ये होता है कि चलो हमको तो सुनना ही नहीं है, नऊज बिल्ला, हम तो इसका कुफर करते हैं। एक एराज ये होता है कि हम अपनी जबान से ये नहीं कहते कि हम इसका कुफर करते हैं, लेकिन हम इसको अहमियत ही नहीं देते। ये हमारे दरमियान मौजूद है, हमारे पास दुनिया भर की किताबें पढ़ने का वक्त है, नहीं वक्त है तो अल्लाह की किताब को पढ़ने का, उसको समझने का। तो ये भी एराज का एक तरीका है, उसको वो अहमियत ना देना, उसको हमारी जिंदगियों में राह हिदायत ना बनाना, ये भी जो है इससे एराज का एक तरीका है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं फारद अक्सर हूँ फहमला यस्माउन, और वो सुनकर ही नहीं देते। क्यों नहीं सुनकर देते, क्या उनके क्या वो बहरे हो गए हैं कि वो सुनकर नहीं देते। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है। वो कहते हैं जिस चीज की तरफ तुम हमें बुला रहे हो उसके लिए हमारे दिलों पर गलाफ चढ़े हुए हैं, यानी उनका इस्तकबार देखिए, उनका किब्र देखिए, कि वो कहते हैं कि नहीं नहीं हमें इसकी जरूरत नहीं है, जब अल्लाह ने हमें हिदायत देनी होगी वो दे देगा, उसकी तौफीक होगी तो हम नमाज भी पढ़ने लगेंगे, हम सब अच्छे काम करने लगेंगे। तो वो कहते हैं खुद कि हमारे दिलों पर गिलाफ चढ़े हुए हैं और हमारे कान बहरे हो गए, इसलिए उनको सुनाई नहीं देता। ये बहरापन और ये बेबसीरती क्यों हुई है, क्योंकि वो अपनी दुनिया की जिंदगी में मगन रहना चाहते हैं, क्योंकि वो इस बात पे गौर ही नहीं करना चाहते, इस बात को अहमियत ही नहीं देना चाहते कि इस दुनिया के बाद भी कुछ है। उन्हें ऐसा लगता है जैसे एक जानवर बस चगने चुर चरने और चुगने के लिए अल्लाह ने उसे बनाया है, हमें भी बस इसी के लिए बनाया है, हम भी बस खाएंगे पिएंगे एंजॉय करेंगे और मर के खप के चले जाएंगे। वो कभी जो है अल्लाह की निशानियों पर गौर नहीं करते, तो इसीलिए जो है फिर अल्लाह ताला ये कान भी जो है उनके बहरे कर देता है। तो सुन सकते हैं कान से, लेकिन उनकी उनकी जो है बेबसीरती की वजह से, क्योंकि वो यहाँ पर जानवरों की तरह रहते हैं ना, तो फिर उनके कान और उनके दिल भी जानवरों की तरह हो जाते हैं, उनके अंदर कोई जो है सर पजीरी नहीं होती। और कहते हैं कि हमारे और तुम्हारे दरमियान एक हिजाब हायल हो गया है, तू अपना काम कर हम अपना काम किए जाएंगे। ए नबी इनसे कहो मैं तो एक बशर हूँ तुम जैसा, मुझे वही के जरिए से बताया जाता है कि तुम्हारा रब तुम्हारा खुदा तो बस एक ही खुदा है, लिहाजा तुम सीधे उसी का रुख अख्तियार करो। तो यहाँ पे हमें इस्तकामत की जो है तालीम दी जा रही है कि अल्लाह को एक मानो और फिर जो है उस पर इस्तकामत अख्तियार करो। ये इस्तकामत कह देना तो बहुत आसान है, लेकिन इस्तकामत का मिल जाना जो है एक बहुत ही हाई लेवल है, और अल्लाह ताला उन खुश नसीबों में हमें शामिल फरमाए कि हम सिर्फ ईमान का दावा करने वाले ना हो, बल्कि अपने अमल से जो है अल्लाह ताला हमें इस पर इस्तकामत के साथ जमा दे। तुम लिहाजा जो है तुम इस्तकामत इख्तियार को वस्तग़फिरहू, और जो है अल्लाह से बराबर इस्तग़फार की जो है दरख्वास्त करते रहा करो। क्योंकि जो अल्लाह के बंदे होते हैं वो ये नहीं करते कि देखो हम तो कितनी इबादतें करते हैं, हम तो कितने नेक हैं, हम तो कितना कुरान पढ़ते हैं, हम तो कितना अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाते हैं। तो ये दीनदारी उनके अंदर अकड़ नहीं पैदा करती, बल्कि वो जितना ज्यादा अल्लाह की इबादत करते हैं उतना ज्यादा वो अल्लाह से डरने वाले बन जाते हैं, और अल्लाह से हर वक्त जो है इस्तग़फार की जो है दरख्वास्त किया करते हैं। ववैलुल मुशरिकीन, तो
तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इनके लिए जो है, सॉरी, वबैलु लिल मुशरिकीन, के इनके लिए जो है, जो मुशरिक हैं उनके लिए तबाही है। अल्लज़ीना, फिर उसके बाद अल्लाह ताला फरमा रहा है कि वो लोग जो जकात देते हैं, वहुम बिल आखिरती हुम काफिरून, सॉरी, वला यातून जकात, अल्लज़ीना ला यातून जकात, उन लोगों में से, उन मुशरिक लोगों में से जो जकात नहीं देते हैं, तबाही है, क्योंकि वो आखिरत के मुनकर हैं। अब जकात इन नॉट दैट लेजिस्लेटेड जकात, जो हम अपनी फिक जो हम अपने फिक में पाते हैं, बल्कि जकात एज अ वाइडर टर्म, कि जो अल्लाह की राह में खर्च करना या अपने आप को पाक करना। रहे वो लोग जिन्होंने मान लिया और नेक अमाल किए, उनके लिए यकीनन ऐसा अजर है जिसका सिलसिला कभी टूटने वाला नहीं है। ऐ नबी, इनसे कहो, क्या तुम उस खुदा से कुफ्र करते हो और दूसरों को उसका हमसिर ठहराते हो जिसने जमीन को 2 दिनों में बना दिया। देखिए, अब कुरान करीम इस आयत, इस सूरत के आगाज में कहा गया था कि ये फुस्सिलत है, आयत फुस्सिलत, ये चीजों की तफसील हमें बयान कर रही है ये सूरत। तो हमने इससे पहले पढ़ा कि अल्लाह ने 6 दिनों में दुनिया और आसमान को बनाया, अब इसकी तफसील बयान की जा रही है कि किस तरह से 6 दिन, ये 6 दिन हमारे दिनों की तादाद के मुताबिक नहीं, ये दिन अल्लाह के दिनों, अल्लाह के अदवार के मुताबिक है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिसने जमीन को 2 दिनों में बना दिया, वही तो सारे जहान वालों का रब है। उसने जमीन को वजूद में लाने के बाद ऊपर से उस पर पहाड़ जमा दिए और उसमें बरकतें रख दी, और उसके अंदर सब मांगने वालों के लिए हर एक की तलब व हाजत के मुताबिक ठीक अंदाजे से खुराक का सामान जो है वो मुहैया कर दिया। ये सब काम 4 दिन में हो गए। कि अल्लाह ताला ने जमीन ही नहीं बनाई, बल्कि अल्लाह ताला फरमा रहा है जमीन ही के अंदर मैंने जो है एक कदर भी मुकर्रर कर दी। अब वो कदर जो है वो मांगने वालों के लिए भी, वो जो मेहनत करके उसे हासिल करेंगे, ये सारा सब कुछ जो ये रिलेशनशिप है, ये सब कुछ भी जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया में रखी, और ये सब कुछ 4 दिन में हुआ। फिर वो आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ, जो उस वक्त महज धुआं था, उसने आसमान और जमीन से कहा वजूद में आ जाओ, खा तुम चाहो या ना चाहो। तो गर्ज ये के दोनों ने कहा हम आ गए फरमा बरदारों की तरह। तो दुनिया की सारी चीजें, ये आसमान और जमीन, ये सूरज, ये चांद, ये सब कुछ जो है अल्लाह ही के कवानीन के ताबे हैं, और इस तरह से ये भी जो है मुस्लिम है। तब उसने 2 दिन के अंदर 7 आसमान बना दिए और हर आसमान में उसका कानून वही कर दिया, और आसमान ने दुनिया को हमने चिरागों से आरास्ता किया और उसे खूब महफूज कर दिया। ये सब कुछ एक जबरदस्त अलीम हस्ती का मंसूबा है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें बार बार कुरान करीम में फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला चाहते तो अल्लाह ताला कहते कुन और दुनिया बन जाती। ये 6 दिन, ये 2 दिन, ये 4 दिन, इतनी तफसील की जरूरत क्या थी? तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इस एहतमाम की, इस तदरीज की जरूरत थी, ताकि तुम्हें पता चले कि ये कोई अलल टप होने वाली चीज नहीं है, बल्कि एक तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक जो है वो वजूद में आई है। ये एहतमाम दरअसल इस बात का गुमाजी करता है कि एक बामकसद काम है जो अल्लाह ने किया है, और उसकी मकसदियत किससे होती है? आखिरत से साबित होती है। फिर ये कि इसका जो खालिक है वो गैर महदूद, इनफाइनाइट, जो उसकी कुदरत है, उसका इल्म है, वो उसका मालिक है, और उसने सब कुछ जो है किसी की मदद के बगैर किया है, वो वाहदहू ला शरीक है। और ये कि आसमान और जमीन के खुदा अलग अलग नहीं है कि मुझे जमीन पे कुछ चाहिए तो मैं किसी और की जो है किसी और के दर पे जाऊं, नहीं, कि ये रबूबियत का ये सारा निजाम उसी ने किया हुआ है तो उसी से मांगू। इसी तरह से ये रबूबियत का वसी निजाम जो है मसूलियत की तरफ निशानदेही करता है कि अल्लाह मुझे मुझसे जो है इसका हिसाब लेगा। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन उन लोगों का, जिन लोगों ने नबियों की को जो है इनकार किया था, उसके ये रुस्वाकुन अंजाम जो है हमारे सामने बता रहे हैं। अब ये लोग अगर मुंह मोड़ते हैं तो इनसे कह दो कि मैं तुमको उस तरह के एक अचानक टूट पड़ने वाले अजाब से डराता हूँ जैसा आद और समूद पर नाजिल हुआ था, जब खुदा के रसूल उनके पास आ गए और पीछे हर तरफ से आए और उन्हें समझाया कि अल्लाह के सिवा किसी की बंदगी ना करो। तो उन्होंने कहा हमारा रब चाहता तो फरिश्ते भेजता, लिहाजा हम उस बात को नहीं मानते जिसके लिए तुम भेजे गए हो। अरे ये क्या, तुम हमारे जैसा एक इंसान जो बाजारों में चलता फिरता है, खाता पीता है, जिसके बाल बच्चे हैं, तुम कहाँ से नबी बन गए? आद का हाल ये था कि वो जमीन में किसी हक के बगैर बड़े बनकर बैठे, बड़े बगैर हक, यानी उन्होंने इस्तकबार किया।
देखिए दुनिया में जो भी नेमत मिलती है वो अल्लाह की तरफ से होती है, पर हम ये समझने लगे कि नहीं ये तो हमारी टैलेंट है तो ये इस्तकबार है, और कहने लगे कौन है हमसे ज्यादा जोरावर। उनको ये ना सूझा कि जिस खुदा ने उनको पैदा किया वो उनसे ज्यादा जोरावर है, वो हमारी आयात का इनकार ही करते रहे। आखिरकार हमने चंद मनहूस दिनों में सख्त तूफानी हवा उन पर भेज दी ताकि उन्हें दुनिया ही की जिंदगी में जिल्लत और रुसवाई के अजाब का मजा चखा दें, और आखिरत का अजाब तो इससे भी ज्यादा रुसवा कुन है, वहां कोई उनकी मदद करने वाला ना होगा। नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक। रहे समूद तो उनके साथ उनके सामने हमने राह रास्त पेश की, मगर उन्होंने रास्ता देखने के बजाय अंधा बना रहना पसंद किया। आखिर उनके करतूतों की बदौलत जिल्लत का अजाब उन पर टूट पड़ा और हमने उन लोगों को बचा लिया जो ईमान लाए, वकानू यत्तकून, और जिन्होंने तकवा की रविश अख्तियार की। और जरा उस वक्त का ख्याल करो जब अल्लाह के ये दुश्मन दोजख की तरफ जाने के लिए घेर लाए जाएंगे, उनके अगलों को पिछलों के आने तक रोक रखा जाएगा। अगलों को क्यों रोक रखा जाएगा? बिकॉज हम जो अमल करते हैं, जो बुरे अमल करते हैं, उसका उसका अंजाम, उसका असर बस उसी वक्त तक नहीं होता जब हम कर रहे होते हैं, जब हम दुनिया से चले जाते हैं तब भी जो है उसकी असर पजीरी होती है। तो अल्लाह ताला उन सारी चीजों को कैलकुलेट करेगा, फिर जब सब वहां पहुंच जाएंगे तो उनके कान और उनकी आंखें और उनके जिस्म की खालें उन पर गवाही देंगी कि वो दुनिया में क्या कुछ करते रहे थे। वो अपने जिस्म की खालों से कहेंगे तुमने हमारे खिलाफ क्यों गवाही दी? वो जवाब देंगी हमें उस खुदा ने गवाही दी है जिसने हर चीज को गोया कर दिया है, उसी ने तुमको पहली मर्तबा पैदा किया था और अब उसी की तरफ तुम वापस लाए जा रहे हो। तुम दुनिया में जरायम करते वक्त जब छुपते थे तो तुम्हें ये ख्याल ना था कि कभी तुम्हारे अपने कान और तुम्हारी आंखें और तुम्हारे जिस्म की खालें तुम पर गवाही देंगी, बल्कि तुमने तो ये समझा था कि तुम्हारे बहुत से अमाल की अल्लाह को भी खबर नहीं है। तुम्हारा यही गुमान जो तुमने अपने रब के साथ किया था तुम्हें ले डूबा और उसी की बदौलत तुम खसारे में पड़ गए। तो अल्लाह ताला हमें ऐसे खसारे से महफूज और मामून रखे। इस हालत में वो सब्र करें या ना करें, आग ही उनका ठिकाना होगी, और अगर रुजू का मौका चाहेंगे तो कोई मौका उन्हें ना दिया जाएगा। हमने इन पर ऐसे साथी मुसल्लत कर दिए थे जो उन्हें आगे और पीछे हर चीज खुशनुमा बनाकर दिखाते थे। तो देखिए हमारी गुमराही का एक बड़ा सबब हमारी कंपनी होती है, कि हमारे कैसे दोस्त अहबाब हैं जिनके साथ हम वक्त गुजारना पसंद करते हैं। क्योंकि बहुत सारे लोगों की गुमराही का सबब वो सोहबत होती है जो वो इख्तियार करते हैं। आखिरकार उन पर भी वो फैसला अजाब चस्पा होकर रहा जो इनसे पहले हुए गुजरे जो इनसे पहले गुजरे हुए जिनों और इंसानों के गिरोहों पर चस्पा हो चुका था। यकीनन वो खसारे में रह जाने वाले थे। ये मुनकरीन हक कहते हैं इस कुरान को हरगिज ना सुनो, और जब ये सुनाया जाए तो इसमें खलल डालो, यानी तालियां बजाओ, आवाजें लगाओ, ताकि जब आपसे इसे पढ़े तो ये किसी के कान में ना जाने पाए, शायद किस तरह तुम गालिब आ जाओ। तो ये हक से रोकने के लिए उनका हथकंडा, इन काफिरों को हम सख्त अजाब का मजाक चखा कर रहेंगे, और जो बदतरीन हरकत ये करते रहे हैं उनका पूरा पूरा बदला इन्हें देंगे। वो दोजख है जो अल्लाह के दुश्मनों को बदले में मिलेगी, उसमें हमेशा हमेशा के लिए इनका घर होगा। यह है सजा इस जुर्म की कि वो हमारी आयात का इनकार करते थे। बिमा कानू भी आयात ही ना यजहदून। वहां ये काफिर कहेंगे कि ए हमारे रब जरा हमें दिखा दे उन जिनों और इंसानों को जिन्होंने हमें गुमराह किया था, हम उन्हें पांव पहले रौंद डालेंगे ताकि वो खूब जलीलो खार हों। तो उस दिन हम कहेंगे अल्लाह ताला क्यों हमें ऐसे दोस्त, ऐसे अहबाब और ऐसे गुमराहकुन लीडर मिले थे जिन्होंने हमारी तबाही का सामान कर दिया। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है उन लोगों की के बारे में आयात नाजिल फरमा रहा है जो जो अजीमत के दर्जे पर होंगे। देखिए जिस तरह से दुनिया में भी दर्जे होते हैं ना, लेवल्स होते हैं, कि कुछ लोग होते हैं जो बस पास हो जाते हैं, किसी तरह बस पास हो गए, फेल होने से बच गए। कुछ लोग होते हैं जो फर्स्ट क्लास आते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मेरिट होल्डर होते हैं, बिल्कुल टॉप पे। तो अल्लाह के वहां भी जो है दर्जात हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो बस खसारे से बच गए, जहन्नुम में ना जा पाए। फिर उससे आगे का लेवल ये है कि जिनको जन्नत नसीब हुई, और जन्नत में भी लेवल्स हैं। और फिर कुछ ऐसे हैं जो मुकर्रबीन, जो अल्लाह के वहां बहुत बड़ा दर्जा पाने वाले हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है तुम चाहते हो
उस ऊंचे दर्जे पर फायज होना, तो देखो ये है उसकी तदबीर। जिन लोगों ने कहा कि अल्लाह हमारा रब है, फिर वो उस पर साबित कदम रहे, सुम्मा सकामू, ये इस्तकामत में कयामत मुजमर है कि फिर जो है कभी उनके अंदर जोफ और इज़हिलाल पैदा ही नहीं हुआ। किसी भी अल्लाह की आजमाइश पे जो है उन्होंने ये नहीं कहा कि अल्लाह मेरे ही साथ क्यों, अल्लाह मुझे ही ये क्यों किया दिया जा रहा है, बल्कि हर आजमाइश में जो है वो डटे रहे कि उनकी इस्तकामत थी। यकीनन उन पर फरिश्ते नाजिल होते हैं और उनसे कहते हैं कि ना डरो और ना गम करो और खुश हो जाओ उस जन्नत की बशारत से जिसका तुमसे वादा किया गया है। हम इस दुनिया की जिंदगी में भी तुम्हारे साथी हैं और आखिरत में भी, वहां जो कुछ तुम चाहोगे तुम्हें मिलेगा। तो दुनिया की जिंदगी में भी जो है ये अल्लाह के फरिश्ते जो है अहले ईमान की इस्तकामत जो अख्तियार करते हैं, उनकी हिमायत और नुसरत के लिए आते हैं, और हर चीज जिसकी तुम तमन्ना करोगे वो तुम्हारी होगी। ये है सामान्य जियाफत उस हस्ती की तरफ से जो गफूर रहीम है। नुजुल कहते हैं वो स्टार्टिंग की मेहमानदारी, यानी जैसे हमारे घर में कोई आता है तो हम उसको पानी का पहले ग्लास देते हैं ना, तो ये नुजुल होता है, फिर बाद में उसकी हम वजादार उसकी ये ना मेहमानदारी करते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है जो कुछ तुम चाहोगे ये तो सिर्फ नुजुल है, हमने तुम्हारे लिए क्या कुछ रखा है उसका तो तुम अंदाजा भी नहीं लगा सकते। फिर फरमाया और उस शख्स से की बात से अच्छी बात और किसकी होगी जिसने अल्लाह की तरफ बुलाया। यानी दुनिया में बोलना तो सबको आता है और हर कोई बोलता है, लेकिन सबसे अच्छा बोल किसका, जिसने अल्लाह की जानिब बुलाया, और सिर्फ जबान से नहीं बुलाया बल्कि अपने अमल से नेकी की शहादत दी, नेक अमल किया और कहा कि मैं मुसलमान हूँ, मैं सबसे पहले अल्लाह के आगे सरे तस्लीम खम करता हूँ, और ए नबी नेकी और बदी यकसा नहीं है। तो हर कोई जानता है नेकी और बदी यकसा नहीं है, इसमें कौन सी ऐसी बड़ी बात है, सभी को पता है नेकी और बदी यकसा नहीं है। बट मसला यह है कि हम जानते तो हैं बट हम जो है उसकी असर पजीरी पर जो है वो यकीन नहीं रखते हैं। क्यों? क्योंकि हम भी जो है बदी का जवाब बदी ही से देना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि अगर कोई हमें एक गाली दे रहा है, अगर कोई हमारे पास हम कोई जो है हमें पत्थर फेंकेगा तो मैं उसका जवाब ईंट से दूंगी, कोई एक सुनाएगा तो चार सुना के रख दूंगी, क्योंकि हमें लगता है ऐसे जो है हम उसका जवाब दे देंगे। अल्लाह ताला फरमाता है नहीं, नेकी और बदी अक्सा नहीं है, ये तो तुम भी जानते हो, तो तुम बदी को उस नेकी से दफा करो जो बेहतरीन हो। हाँ दिस इज सो डिफिकल्ट के बदी को उस नेकी से दफा करो, पहले तो बदी को नेकी से दफा करो और उस नेकी से जो बेहतरीन हो। अल्लाह अकबर, यानी कि कोई मुझे गाली दे तो मैं खामोश इख्तियार करना वो बेहतरीन नेकी नहीं है, गाली के जवाब में दुआएं देना ये बेहतरीन नेकी है। तुम देखोगे कि जिसके साथ तुम्हारी अदावत पड़ी हुई थी वो जिगरी दोस्त बन गया है। ये सिफत नसीब नहीं होती मगर उन लोगों को जो सब्र करते हैं, और ये मकाम हासिल नहीं होता मगर उन लोगों को जो बड़े नसीबे वाले हैं। तो ये जो हज़्ज़े अजीम है ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, और अल्लाह ताला उन्हीं को जो है ये हज़्ज़े अजीम से नवाजता है जिनके अंदर इतना सब्र और इतना हौसला होता है। अल्लाह ताला हमारे अंदर वो इस्तकामत पैदा फरमाए, अल्लाह ताला हमें हक पे डटा रहने वाला बनाए, और अगर शैतान की तरफ से तुम कोई उकसाहट महसूस करो तो अल्लाह की पनाह मांग लो, बिकॉज जाहिर सी बात है कि शैतान तो चाहता ही है कि हम फिसल जाएं, तो उस वक्त अल्लाह से अल्लाह की पनाह में आ जाओ ताउज़ से, और सब कुछ सुनता और जानता है। अल्लाह की निशानियों में से है कि वो रात और दिन और सूरज और चांद को सजदा, सॉरी रात और दिन और सूरज और चांद को सजदा ना करो बल्कि उस खुदा को सजदा करो जिसने तुम्हें पैदा किया है, अगर फिल वाक़े तुम उसकी इबादत करने वाले हो। तो इंसान की गुमराही ये है कि वो अल्लाह की निशानियों को समझता है कि अल्लाह के अवतार हैं और उन्हीं की जो है पूजा शुरू कर देता है, लेकिन अगर ये लोग गुरूर में आकर अपनी बात पर अड़ रहे हैं तो परवाह नहीं, जो फरिश्ते तेरे रब के मुकर्रब है वो शबो रोज इसकी तस्बीह कर रहे हैं और कभी नहीं थकते। तो अल्लाह हमारी तस्बीहात का हमारे शुक्रिया का मोहताज हरगिज भी नहीं है। और अल्लाह की निशानियों में से एक ये है कि तुम देखते हो जमीन सूनी पड़ी हुई है, फिर जूं ही के हमने उस पर पानी बरसाया यकायक वो भपक उठती है और फूल जाती है। यकीनन जो खुदा इस मरी हुई जमीन को जिला उठाता है वो मुर्दों को भी जिंदगी बख्शने वाला है, यकीनन वो हर चीज पर कुदरत रखता है। तो ये है कयामत की याद दहानी जो हमारे आसपास ही है।
जो लोग हमारी आयात को उल्टे मानी पहनाते हैं और हमसे वो हमसे कुछ छुपे हुए नहीं है। खुद ही सोच लो कि आया वो शख्स बेहतर है जो आग में झोंके जाने वाला है, या वो जो कयामत के रोज अमन की हालत में हाजिर होगा। करते रहो जो कुछ तुम चाहो, तुम्हारी सारी हरकतों को अल्लाह देख रहा है। ये वो लोग हैं जिनके सामने कलाम नसीहत आया तो उन्होंने मानने से इनकार कर दिया, मगर हकीकत ये है कि ये एक जबरदस्त किताब है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ये किताब उन अजीज है, ये गालिब और मुक्तदर हस्ती की तरफ से है। ये कोई साइल का सवाल नहीं है कि हम रहम खाकर जो है इसकी तरफ नजर इल्तफात कर लें। ये किताब उन अजीज है और ये हर एक की दस्तरस से बालातर है। बातिल ना इस पर आ सकता है, ना इस पर सामने से आ सकता है ना पीछे से। ये एक हकीम और हमीद की नाजिल करदा चीज है। तुमसे जो कुछ कहा जा रहा है उसमें कोई चीज भी ऐसी नहीं है जो तुमसे पहले गुजरे हुए रसूलों से ना कही जा चुकी हो। बेशक तुम्हारा रब बड़ा दरगुजर करने वाला और इसके साथ बड़ी दर्दनाक सजा देने वाला भी है। अगर हम इसको अजमी कुरान बनाकर भेजते तो ये लोग कहते क्यों ना इसकी आयात खोलकर बयान की गई। क्या अजीब बात है कि कलाम अजमी है और मुखातिब अरबी। इनसे कहो ये कुरान ईमान लाने वालों के लिए तो हिदायत और शिफा है। ये हमारे लिए हिदायत है, रहनुमाई करता है और शिफा है। हमें हमारी बीमारियों से, जो दो बड़ी बीमारियां हैं शुभहात की और शहवात की, उससे बचाता है। मगर जो लोग ईमान नहीं लाते उनके लिए कानों की डांट और आंखों की पट्टी है। उनका हाल तो ऐसा है जैसे उनको दूर से पुकारा जा रहा हो, यानी बहुत इस्तकबार करते हैं ना, तो उनका हाल ये होगा। इससे पहले हमने मूसा को किताब दी थी और उसके मामले में भी यही इख्तलाफ हुआ था। अगर तेरे रब ने पहले ही एक बात तय ना कर दी होती तो इन इख्तलाफ करने वालों के दरमियान फैसला चुका दिया जाता। और हकीकत ये है कि लोग इसकी तरफ से सख्त इस्तराब अंगेज शक में पड़े हुए हैं। तो देखिए, अल्लाह की किताब आने के बाद फिर लोग क्यों गुमराहियों का शिकार हो जाते हैं? तो अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा के साथ भी ऐसा ही हुआ, दूसरे नबियों के साथ भी हुआ, तो तुम खबरदार हो जाओ, तुम ऐसा ना करना। और ऐसा इसलिए होता है कि इंसान जो है अल्लाह की किताब से को पसे पुश्त डालता है और दूसरी चीजों में जो है ज्यादा मगन हो जाता है। जो कोई नेक अमल करेगा अपने ही लिए अच्छा करेगा, जो बदी करेगा उसका वबाल उसी पर होगा, और तेरा रब अपने बंदों के हक में जालिम नहीं है। तो अल्लाह ताला तू हमें हमें शुभहात से बचा, अल्लाह ताला तू हमें शहवात से बचा, अल्लाह ताला तू हमें इखलास नीयत के साथ तेरी किताब पर अमल करने वाला बना। अल्लाह ताला इसे दूसरों तक पहुंचाने की हमें तौफीक अता फरमा। अल्लाह ताला तू हमें और हमारी जुर्रियत को सिरात मुस्तकीम पर चला। अल्लाह ताला हमें और हमारी जुर्रियत को और हमारे वालदैन को अल्लाह ताला खात्मा बिल ईमान दे। अल्लाह सलामती वाली जिंदगी, कलमे वाली और तौहीद वाली जिंदगी अता कर, कलमे वाली मौत अता कर अल्लाह ताला हमें, और आखिरत में जब तू हमें उठाए तो हम कलमा पढ़ते हुए तेरी जानिब आए। अल्लाह रब्बुल आलमीन तू इस किताब को हमारे हक में गवाही देने वाला बना दे। अल्लाह ताला हमें गुमराही से बचा। अल्लाह ताला हमें पढ़ने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। आमीन सुम आमीन। आखिर दावाना अलहमदुल्लाह रब्बुल आलमीन। جزاك الله شكرا. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. جزاك الله شكرا.